इट्स फाइन। सो आज का टॉपिक देखिए, न्यू टाइप टेस्ट आइटम्स डेवलपमेंट, देयर क्वालिटीज एंड देयर यूज। थोड़ा सा टेक्निकल है आज का, इसलिए मैं कोशिश करूंगा कि इसको जितना हो सके नॉन टेक्निकल बनाने की कोशिश करूं। और आज के इस प्रेजेंटेशन में हम लोग एक तो टेस्ट और टेस्ट आइटम, इनका क्या मतलब होता है, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ ए टेस्ट एंड व्हाट इज मेंट बाय टेस्ट आइटम, एंड द न्यू टाइप टेस्ट आइटम्स एंड देयर कैरेक्टरिस्टिक्स, एग्जाम्पल्स ऑफ डिफेक्टिव एंड इम्प्रूव्ड आइटम्स। आई हैव टेकन सम एग्जाम्पल्स वेयर आई हैव यूज्ड सम डिफेक्टिव आइटम्स एंड देन इम्प्रूव देम, एंड देन कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ एन आइटम राइटर, हु शुड राइट टेस्ट आइटम्स ऑफ डिफरेंट टाइप्स, एंड देन एन यूज ऑफ मल्टीपल मल्टीपल चॉइस टाइप क्वेश्चंस व्हिच आर मोर कॉमनली यूज्ड दीज डेज, स्पेशली इन द लार्ज स्केल पब्लिक एग्जामिनेशंस। सो आई हैव कंसंट्रेटेड द लार्ज पोर्शन ऑफ आवर डिस्कशन ऑन दिस मल्टीपल चॉइस टेस्ट आइटम, and then how to use these items in teaching and testing. So this will be the points that we'll be discussing today. Just look at what we mean by a test item. So I have written a very specific definition. A question or a test item may be defined as a situation designed by the testing agency and placed before the respondents to elicit specific type of behavior. Just see, this is the precise definition of a test item. It is in fact a situation which has been designed by a testing agency, which may be an organization or a person. And that situation is placed before the respondent. The purpose is to elicit certain specific type of behavior. So this is the definition of a test item. And then, of course, a test is made up of a series of situations placed before the respondents to elicit specific pattern of behavior. Because a single item is placed for a specific type of behavior. And when there is a series of questions, we want to sample a certain pattern of behavior of the individual. Now, we come to types of test items. As you know, there are two types of test items broadly. सेलेक्शन टाइप एंड सप्लाई टाइप, ये हम जानते हैं, दो तरह के आइटम होते हैं। ब्रॉड, दिस इज ए ब्रॉड कैटेगराइजेशन, एक तरह से ब्रॉड कैटेगराइजेशन है। एंड सेलेक्शन टाइप का मतलब जिसमें हमको कुछ ऑप्शन दिए होते हैं और रिस्पॉन्स उन ऑप्शंस में से सेलेक्ट करना होता है। तो ये एक वन कैटेगरी है, दिस इज वन कैटेगरी ऑफ टेस्ट आइटम। इनको हम ऑब्जेक्टिव टेस्ट आइटम भी कहते हैं। एंड दूसरा है सप्लाई टाइप। सप्लाई टाइप का मतलब जहां रेस्पॉन्स सिलेक्शन नहीं करना होता बल्कि प्रोड्यूस करना होता है या कंस्ट्रक्ट करना होता है, विच इज मोर डिफिकल्ट देन सिलेक्शन। तो इस तरह से हम जितने भी टेस्ट आइटम होते हैं दो कैटेगरीज में डिवाइड कर सकते हैं, एक सिलेक्शन टाइप और सप्लाई टाइप। एंड देन सप्लाई टाइप क्वेश्चंस are constructed in terms of some written behavior or the written communication. So this is the broad type of categorization of test items. Then there is another categorization based on another trait, objective and subjective items. And test items are classified according to degree of subjectivity involved in the scoring of responses. In fact,
subjectivity and objectivity, these are characteristics of scoring of test items. The subjective test items are used on small groups, not on very large groups. And these are meant for assessing higher intellectual abilities. And selection type items are known as objective type test items, which can be used or which can be administered to large groups of examinees, and which can ensure fairness and high reliability, while fairness and reliability are questioned in the case of essay type questions or subjective questions. Then teachers have to decide in advance for their test as to which type of test item to use and what proportion, how many essay questions, how many short answer questions, how many objective questions are to be used for the particular test. यानी जो भी टेस्ट लेना चाहते हैं टीचर देना चाहते हैं तो उनको ये पहले से एडवांस में डिसाइड करना पड़ेगा कि उनको किस तरह के आइटम अपने टेस्ट में रखने हैं और कितने कितने सब्जेक्टिव होंगे कितने ऑब्जेक्टिव होंगे, ये सब चीज़ें एडवांस में ही डिसाइड करनी पड़ती है। ये रिपीट हो गया। हम चलिए नाउ सिलेक्शन टाइप टेस्ट आइटम में देखिए कौन सी कैटेगरीज हैं। तीन चार तरह के आइटम्स हैं जो सिलेक्शन टाइप में आते हैं। एक है ट्रू फॉल्स टाइप आइटम, मैचिंग टाइप, मल्टीपल चॉइस टाइप, देन मल्टीपल रेस्पॉन्स और मल्टीपल फेसेट टाइप, एंड देन एसेसन रीजन टाइप। दीज आर ए फ्यू टाइप्स ऑफ टेस्ट आइटम्स विच आर इंक्लूडेड अंडर सिलेक्शन टाइप टेस्ट आइटम्स। इनकी डिटेल्स हम लोग आगे करेंगे। अच्छा, ट्रू फॉल्स आइटम में आप जानते हैं, है ना, देर आर सम स्टेटमेंट्स विच आर प्रेजेंटेड बिफोर द रेस्पोंडेंट्स एंड रेस्पोंडेंट मस्ट डिसाइड वेदर द स्टेटमेंट्स आर ट्रू और फॉल्स एंड इंडिकेट अकॉर्डिंगली व्हेन दे रिस्पॉन्ड। ट्रू फॉल्स आइटम इनफैक्ट ये तो बच्चों के लिए होते थे, छोटे बच्चों के लिए होते हैं, और दे मेजर ओनली रिकॉल एंड रिकॉग्निशन एबिलिटीज विच आर लोएस्ट लेवल ऑफ एबिलिटीज। सो दीज आर मोर फ्रिक्वेंटली यूज फॉर चिल्ड्रन एट द प्राइमरी एंड मिडिल स्कूल स्टेज। एट द हायर लेवल दीज आर नॉट वेरी कॉमनली यूज। देन मैचिंग टाइप देखिए, मैचिंग आइटम दे कंसिस्ट ऑफ स्टेम एंड टू लिस्ट ऑफ कंसेप्ट्स, प्रिंसिपल्स, कैरेक्टरिस्टिक्स और फ्रेजेस विच आर रिलेटेड इन सम वे। देखिए इसमें क्या होता है, दो लिस्ट दी हुई होती हैं और दोनों लिस्ट के जो आइटम्स होते हैं वो किसी न किसी तरह से रिलेटेड होते हैं। तो पहले तो रेस्पोंडेंट को ये देखना पड़ता है कि वो आइटम्स किस तरह रिलेटेड है, व्हाट आर दी व्हाट इज द रिलेशनशिप बिटवीन टू सेट्स ऑफ टू लिस्ट्स ऑफ आइटम्स। ये पहला काम उसमें होता है। देन उस रिलेशनशिप को वन टू वन रिलेशनशिप को डिस्कवर करना पड़ता है, देखना पड़ता है क्या है रिलेशनशिप। एंड इसमें एक चीज और होती है कि दोनों लिस्ट में से किसी एक में एक एटलीस्ट वन एक कम से कम एक एक्स्ट्रा आइटम होता है। मान लीजिए लिस्ट ए में चार आइटम है तो लिस्ट बी में पांच हो, या उल्टा भी हो सकता है, लिस्ट ए में पांच है तो उसमें चार हो, या एक में चार है तो उसमें छह भी हो सकते हैं, मतलब ज्यादा भी हो सकते। आइडिया ये है कि उसमें एक लिस्ट में ज्यादा आइटम होना जरूरी है, और उसकी वजह यह है कि अगर चार में से तीन मैचिंग सही हो जाती है या कर देता है आदमी, तो चौथा फिर ऑटोमेटिकली कनेक्ट हो जाता है क्योंकि एक ही बचता है। तो इस चीज को अवॉइड करने के लिए एक एक्स्ट्रा दिया जाता है, जिससे कि
लास्ट मैचिंग के लिए भी ऑप्शंस रहे, वो ऑटोमेटिक ना हो, तो इसलिए उसको एक एक्स्ट्रा दिया जाता है। अच्छा, ये भी बिल्कुल लिमिटेड एबिलिटीज को टेस्ट करते हैं, रिकॉल एंड रिकॉग्निशन, लेकिन थोड़ा सा आगे ये बढ़ जाते हैं। इसकी खासियत ये है कि एक ही आइटम में आप कई आइडियाज को ले सकते हो, एक ही आइटम में आप कई चीजें टेस्ट कर सकते हो, कई कॉन्सेप्ट्स को ले सकते हो। एक तरफ आप कॉन्सेप्ट लिखते हैं, दूसरी तरफ उनकी कोई कैरेक्टरिस्टिक लिखते हैं, उससे क्या हुआ कि एक ही साथ में कई चीजें वो रिलेट हो जाती हैं। तो इसका ये एक एडवांटेज है, और इसमें कंटेंट एरिया का एक ज्यादा पोर्शन वो जो है वो रिप्रेजेंट करता है, मतलब इट कैन सैंपल लार्जर पोर्शन एज कम्पेयर टू ए सिंपल ट्रू फॉल्स और एनी अदर काइंड ऑफ आइटम। तो ये इसकी इसकी खासियत होती है। इसके बाद आते हैं मल्टीपल चॉइस टेस्ट आइटम्स। देखिए, इसमें एक तो स्टेम होता है, MCQ कंसिस्ट ऑफ ए स्टेम विच इज फॉलोड बाय 3 to 5 ऑल्टरनेटिव ऑप्शंस, ऑल्टरनेटिव रिस्पॉन्सेज, उनको हम टेक्निकली कहते हैं ऑप्शंस। सो स्टेम एंड द ऑप्शंस, ये दो कंपोनेंट होते हैं मल्टीपल चॉइस टेस्ट आइटम के। और जो उसका स्टेम है, स्टेम गिव्स इंफॉर्मेशन और डेटा एंड पोजेस द प्रॉब्लम। इसमें दो चीजें होती हैं, गिवन एंड व्हाट इज टू बी डन। इंफॉर्मेशन क्या दिया हुआ है, ये दिया हुआ होता है उसमें, एंड दैट इज द पार्ट ऑफ द स्टेम। स्टेम इंफॉर्मेशन देता है और ये भी बताता है कि क्या करना है। तो उसमें दो चीजें होती हैं, द टास्क to be accomplished and the information needed. These two things are given in the step. And then options give choices to select correct answer. ये options में एक correct answer होता है और उसको हम key कहते हैं, और बाकी जो बचते हैं options उनको कहते हैं distractors. So options also have two categories. One of them is a key and the other ones are distractors. And distractors are named so because they distract the respondents who do not know right answer but tend to respond by random guesses. ये इसका purpose है, distractors इसलिए दिए जाते हैं कि वो जो उसका नाम इसलिए रखा गया है कि वो distract करते हैं, और जिन लोगों को सही answer पता नहीं होता वो random guessing की कोशिश करते हैं। ओके, ये अब देखिए, ये जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है इनके हम बताते हैं एडवांटेज डिसएडवांटेज। डिपेंडिंग ऑन द स्किल ऑफ द कंस्ट्रक्ट, स्किल ऑफ कंस्ट्रक्शन मे बी यूज्ड टू टेस्ट हायर कॉग्निटिव एबिलिटीज। एक्चुअली ये मैंने इसलिए लिखा, ये कहा जाता है कि मल्टीपल चॉइस टेस्ट, सो योर पीपीटी इज नॉट विजिबल। ओ, इज इट गॉन? Oh my God! Let me share it again. But we are able to see that. I don't know. Visible clearly. It is visible. Okay. No problem. Actually, the one who is not able to see it, the one who is not able to see it, you have to click on the screen. Then it will be visible. Is it okay now? अभी ठीक है? It's okay, sir. Okay. देखिए, ये कहा जाता है कि जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस हैं, ये सिर्फ नॉलेज, रिकॉल, रिकॉग्निशन बस, और बहुत आगे जाते हैं तो एप्लीकेशन तक ही जा सकते हैं, इससे बियॉन्ड जो कॉग्निटिव एबिलिटीज हैं वो टेस्ट नहीं करते। कुछ लोग ऐसा कहते हैं कि इसमें एनालिसिस, सिंथेसिस और इवेल्यूएशन एबिलिटीज, जो हायर लेवल एबिलिटीज है ब्लूम की टैक्सोनॉमी में, उनको ये टेस्ट नहीं करते। तो एक्चुअली ऐसा नहीं है, इट डिपेंड्स ऑन हाउ स्किलफुली आइटम्स हैव बीन कंस्ट्रक्टेड। ये कंस्ट्रक्टर जो है उसके स्किल पर डिपेंड करता है। कोई किसी भी लेवल तक हम यू नो एबिलिटीज को टेस्ट कर सकते हैं मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के बेसिस पर, तो उसमें ऐसा कुछ नहीं है। इसकी ये खासियत यह है कि बिकॉज
number of items can be large enough to cover the entire course. So, you know, it samples the content of the course satisfactorily, and minimum level of writing is involved. Kam se kam likhna padta hai, isme zyada writing nahi. Aur content sampling kaafi ho jata hai. Jabki aise examples mein aisa nahi hota, usme kuch gine hue questions hote hain. Lekin isme hum yani content validity of multiple choice test items is more far higher than essay type questions. To ye ek iski hai. Aur isme isse guessing के चांसेस जरूर है. ये भी कहा जाता है बाय गेसिंग, अगर किसी ने कोई सब्जेक्ट बिल्कुल न पढ़ा हो तो वो आंसर गेस कर सकता है. और इसकी बाकायदा गेसिंग की एक थ्योरी है, क्योंकि दीज आइटम्स हैव ऑप्शंस, मोस्टली फोर ऑप्शंस फॉर ईच आइटम्स. नाउ इफ ए पर्सन आंसर्स 100 आइटम्स प्योरली बाय गेसिंग, he doesn't know the answer to any of the questions, even then it is likely that he will get 25 items correct just by chance. Ye iski limitation, four option items mein agar 100 items ho to 25 items jo hai usko wo candidate bhi correct kar dega jo subject mein kuch nahi janta, jisne kuch nahi padha. Usko sirf ye bata diya jaye ki usko kahin kisi ek par nishan laga dena hai. Even if he marks randomly 25, it is likely that 25% of the items will be correct. Similarly, if the number of options are 5, then guessing is 20%. In that case, 20% questions will be correct by guessing. So, ye kaha jata hai. Ab iske liye, is guessing ke liye correction kiya ja sakta hai. I mean, guessing can be minimized by exercising correction. उसका करेक्शन हो जाता है, उसके लिए फार्मूला है, उसको यूज करते हैं तो जो एक्चुअल स्कोर है उसका वो कैलकुलेट किया जा सकता है, एंड द इफेक्ट ऑफ गेसिंग कैन बी रिमूव्ड सक्सेसफुली. तो ये इसकी एक और एडवांटेज है कि गेसिंग को हम चाहें तो उसको मिनिमाइज कर सकते हैं. कभी कभी ऐसा लगता है कि उसकी ज़रूरत भी नहीं है. ये हम बताएंगे आगे कि कहाँ गेसिंग की ज़रूरत है, कहाँ गेसिंग की ज़रूरत नहीं. अच्छा, दूसरा ऐसे टाइप के मुकाबले ये जो टेस्ट आइटम्स हैं दे आर डिफिकल्ट टू कंस्ट्रक्ट. इनका कंस्ट्रक्ट करना डिफिकल्ट है और इसके लिए स्पेशल ट्रेनिंग की ज़रूरत होती है, और ख़ासकर जो डिस्ट्रैक्टर्स होते हैं वो प्लॉजिबल डिस्ट्रैक्शन ढूंढना बड़ा मुश्किल होता है. और कभी कभी तो ऐसा भी हो जाता है कि जो आइटम कंस्ट्रक्ट करता है आदमी, जो भी एक्सपर्ट होता है, उसको कभी कभी आइटम छोड़ना पड़ता है बिकॉज ही इज अनेबल टू फाइंड आउट यू नो थर्ड डिस्ट्रैक्टर. दो डिस्ट्रैक्टर आसानी से मिल जाते हैं लेकिन थर्ड उसको वैसा नहीं मिलता तो वो छोड़ ही आइडिया ही छोड़ देता है, उस क्वेश्चन को रिजेक्ट करता है. तो इसलिए इसमें देखिए की तो आसान है, की में कोई प्रॉब्लम नहीं. इनफैक्ट द आइटम कंस्ट्रक्टर starts constructing item, he starts from the key. ये key से ही start करता है, key उसको पहले ही पता होता है. वो शुरू से इस तरह सोचता है कि item किस तरह का हो कि उसका answer ये हो. I mean key is pre-decided in fact, and then only the item is constructed. तो इसलिए key की problem ज़्यादा नहीं है, problem construction के लिए distractors की है. और distractors की अपनी characteristics होती हैं, वैसे ही डिस्ट्रक्शन होने चाहिए. अगर डिस्ट्रक्शन कुछ अलग टाइप के होंगे तो वो रेस्पोंडेंट्स को मिसगाइड करेंगे. अच्छा, इसकी एक और खासियत है, ये जो एमसीक्यूज हैं इनको बनाने के लिए थोरो स्टडी चाहिए, डीप एंड थोरो स्टडी ऑफ द सब्जेक्ट. सुपरफिशियल नॉलेज से टेस्ट मल्टीपल चॉइस टेस्ट आइटम नहीं बनाए जा सकते, एटलीस्ट अच्छे नहीं बनाए जा सकते. मैंने बहुत सिंपल से तो बनाए जा सकते हैं, लेकिन जिनको हम अच्छा कहें और हायर इंटेलेक्चुअल एबिलिटी की अगर बात करें, उस तरह के आइटम अगर किसी को बनाने हो तो वो तब तक नहीं बना पाएगा जब तक सब्जेक्ट की डीप नॉलेज नहीं होगी, थोरो नॉलेज नहीं. ये इसका बहुत जरूरी. और
बस इसकी एक लिमिटेशन ये है कि ये लैंग्वेज एबिलिटी टेस्ट नहीं करता, क्योंकि लैंग्वेज इसमें कहीं भी इन्वॉल्व नहीं है, तो ये इसकी एक लिमिटेशन है। आई देखिए, ये मैंने इसका एक जनरल फॉर्मेट दिखाने की कोशिश की। इसमें क्या होता है कि आइटम नंबर ऊपर रहता है, इसके बाद स्टेम लिखा जाता है, देयर इज ए लैंग्वेज वन और टू सेंटेंसेस एंड विच इंक्लूड्स इंफॉर्मेशन गिवन एंड टास्क टू बी अकॉम्प्लिश्ड एंड दिस स्टेम इज नॉट नेसेसरीली फॉलोड बाय ए क्वेश्चन मार्क एज आई हैव शोन। मैंने क्वेश्चन मार्क जो दिया हुआ है ये जरूरी नहीं है, मतलब कहीं कहीं ये इनकम्प्लीट सेंटेंस भी होता है और कहीं कहीं यहाँ क्वेश्चन मार्क भी होता है। इसके बाद ए बी सी डी या ए बी सी डी ई इस तरह होता है, इसमें सी दोबारा आ गया है, ई होना चाहिए था एनीवे। और या कहीं कहीं 1 2 3 4 इस तरह नंबरिंग भी कर दी जाती है। तो इस तरह का ये इसका फॉर्मेट है। अब साहब देखिए, हम क्वेश्चन फॉर्म में आते हैं। हमने कहा था, बताया था कि हम कुछ क्वेश्चन लेंगे, बताएंगे। एक तो यह है, क्वेश्चन फॉर्म में स्टेम हो तो हम कैसे लिखेंगे। विच ऑफ द फॉलोइंग माउंटेन पीक्स इज द हाईएस्ट पीक इन इंडिया। ये सिंपल सा सवाल है, बहुत डेलिबरेटली मैंने बहुत सिंपल क्वेश्चन लिए हैं एग्जाम्पल के लिए। इसमें हमने एग्जाम्पल इस बात का दिया है कि हम स्टेम को क्वेश्चन मार्क की तरह हम बना सकते हैं। हियर द फर्स्ट टू रोज आर फॉर्म स्टेम, विच ऑफ द फॉलोइंग माउंटेन पीक्स इज द हाईएस्ट पीक ऑफ इंडिया, ये स्टेम है और ये डायरेक्ट क्वेश्चन पूछता है, इसलिए क्वेश्चन मार्क लगाए। इसके बाद चार ऑप्शन है, जो सही आंसर है उसको रेड उससे प्रिंट किया है, कंचनजंगा, एवरेस्ट, नंदा देवी एंड चौखंबा, दीज आर ऑल यू नो माउंटेन पीक्स, इस तरह इसको दिया हुआ है। सो दिस इज वन वे ऑफ प्रेजेंटिंग द क्वेश्चन। द अदर इज दिस, द एमसीक्यू इज इनकम्प्लीट सेंटेंस फॉर्म, सेम क्वेश्चन, ये दूसरा सवाल है। दूसरा क्वेश्चन देखिए, पहला वाला था क्वेश्चन फॉर्म, अब है इनकम्प्लीट सेंटेंस। The national song of India starts with the words, इसके बाद blank, मतलब sentence यहाँ पूरा नहीं होता, sentence अधूरा है, and sentence will be completed by the response. इसमें response दिए हैं, जन मन गण अधिनायक, वंदे मातरम, इसके बाद सारे जहाँ से अच्छा, आओ बच्चों तुम्हें दिखाएं, ये चार options है। तो जो correct answer है उसमें स्टार लगाया गया है। सो इस तरह से दो तरह के क्वेश्चंस हो सकते हैं, एक तो वो जिनमें स्टेम एक क्वेश्चन होता है, इंफॉर्मेशन दी हुई है होती है और फिर क्वेश्चन होता है, दूसरा वो जो इनकम्प्लीट सेंटेंस की फॉर्म में होती है। तो ये दो तरह से हम मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन को प्रेजेंट कर सकते हैं। दूसरी टाइप का क्वेश्चन होता है मल्टीपल रेस्पॉन्स टाइप। देखिए इसमें क्या होता है, इस तरह के क्वेश्चन में स्टेम के बाद फिर ऑप्शंस होते हैं, सेवरल ऑप्शन, चार छह होते हैं और ज्यादा भी हो सकता है, इसमें कोई लिमिट नहीं है। नाउ उसमें एक से ज्यादा करेक्ट होते हैं। देखिए इसमें की एक सिंगल ऑप्शन नहीं है, एक से ज्यादा ऑप्शंस करेक्ट होते हैं। रेस्पोंडेंट का काम ये होता है कि वो ढूंढे कि चार पांच जो रेस्पॉन्स ऑप्शन दिए हुए उनमें से कौन से ठीक है, दो ठीक है या तीन ठीक है या कौन कौन से ठीक है, ये इसको आइडेंटिफाई। ऑल ऑप्शंस आर जनरली रिलेटेड टू द सेम कॉन्सेप्ट, यानी ऑप्शन जितने ऑप्शन दिए गए हैं वो एक ही कॉन्सेप्ट से रिलेटेड होते हैं, एक ही प्रिंसिपल से रिलेटेड होते हैं, एक ही आइडिया पर। इसके बाद रेस्पोंडेंट जो होता है उसको इसके बाद ऑप्शंस ये होते हैं, देखिए पहले तो ए बी सी डी ई ये दिया होता है, इसके बाद तब रेस्पॉन्स ऑप्शंस होते हैं और उनमें से जो करेक्ट होता है उसको चूज करना पड़ता है और ये आइटम अंडरस्टैंडिंग लेवल तक एग्जामिन कर सकते हैं, टेस्ट कर सकते हैं। इसका एग्जाम्पल हम
अब देते हैं, देखिए ये एग्जांपल है इसका. Which of the following statements are true for Indian national flag? जरा इस क्वेश्चन को देखिए. Which of the following statements are true for Indian national flag? पहला, saffron color at the top indicates strength and courage of the country. B, green color at the bottom indicates peace and truth. C, white color in the middle indicates fertility, growth and auspiciousness. D, the chakra at the center has 24 spokes. E, it was adopted on Republic Day, 26 January 1950. ये हैं, लेकिन इनमें से सारे करेक्ट नहीं हैं. ये ढूंढना पड़ेगा कि कौन से, which are the correct responses, which are the correct statements about national flag out of these given five. एंड देन ये देखिए, अब इसके ऑप्शंस दिए हुए, सेलेक्ट द करेक्ट आंसर फ्रॉम द ऑप्शंस गिवन बिलो. अब ये देखिए दिए हुए, अब इसमें देखना ए बी एंड सी ये तीन करेक्ट हैं, या बी डी एंड ई आर करेक्ट हैं, ए एंड डी सी एंड ई. इन दिस केस आप यू कैन सी दैट ए एंड डी आर करेक्ट. Saffron color at the top indicates strength and courage of the country. ये पहला, ये सही है. और दूसरा है, the chakra at the center has 24 spokes. ये दो ही करेक्ट है. बाकी बाकी दूसरे तीन नेशनल फ्लैग के लिए करेक्ट स्टेटमेंट नहीं है. तो इसलिए इसका आंसर है ए एंड डी. इस तरह के क्वेश्चंस भी मल्टीपल चॉइस फॉर्मेट में पूछे जाते हैं. और अभी जो यूजीसी का नया कोर्स आया है, नया जो पैटर्न आया है, उसमें ये दिया गया है, इस तरह के क्वेश्चन पूछने हैं. और जितने टाइप के क्वेश्चन हैं उसका करीब करीब 25% क्वेश्चन जो है वो इस तरह के होने चाहिए, ये उसके उनके प्रपोजल में आया है, इसलिए मैंने इसको दिया है. तो इस तरह के क्वेश्चन भी उसमें पूछे जाते हैं. ओके, अब एक ये टाइप है assertion reason type items. देखिए इसमें क्या है, सच आइटम कंसिस्ट ऑफ टू स्टेटमेंट्स, इसमें दो स्टेटमेंट्स होते हैं, एंड विच प्रोबेबली हैव कॉज इफेक्ट रिलेशनशिप. इनमें आपस में कोई रिलेशनशिप होता है, कॉज एंड इफेक्ट का होता है, वन इज द कॉज अदर इज इफेक्ट, और कन्वर्सली उल्टा भी हो सकता है. उनमें से एक स्टेटमेंट को हम assertion कहते हैं, जिसको पहले लिखा जाता है ए assertion, और उसके बाद उसके नीचे दूसरा assertion लिखा जाता है आर से, उसको रीजन कहते हैं. तो वन स्टेटमेंट इज assertion, अदर इज लेबल्ड एज रीजन. इट इज नॉट नेसेसरली द रीजन बट इज लेबल्ड एज आर. नाउ द फंक्शन ऑफ द रेस्पोंडेंट इज दैट ही मस्ट एग्जामिन वेदर वन और बोथ ऑफ द स्टेटमेंट्स आर ट्रू. ये जो ए एंड assertion एंड रीजन ये दिए हुए हैं, दोनों स्टेटमेंट क्या सही है, एक तो ये देखना पड़ेगा, दोनों में से कौन सा एक सही हो सकता है, दोनों भी सही. एंड वन इज द कॉज ऑफ द इफेक्ट ऑफ द अदर, और वन एक्सप्लेन्स द अदर. इसमें कई चीजें आ जाती हैं एक्चुअली. दो स्टेटमेंट में दोनों भी गलत हो सकते हैं, बोथ आर नॉट ट्रू ये भी पॉसिबल. वन इज ट्रू द अदर इज फॉल्स ये भी पॉसिबल है. दोनों में कोई रिलेशनशिप हो सकता है ये भी पॉसिबल है, नहीं हो सकता ये भी पॉसिबल. एंड वन एक्सप्लेन्स द अदर ये भी पॉसिबिलिटी. ये तो कई पॉसिबिलिटीज इसमें है, और इस तरह से इस क्वेश्चन को दिया जाता है. ये दिस इज ए क्वेश्चन विच यू नो विच मेजर्स हायर इंटेलेक्चुअल एबिलिटी, एनालिसिस एंड सिंथेसिस टाइप, हायर एबिलिटी में ही आता है. देखिए इसका एग्जाम्पल अब हम आपको देते हैं. ये एग्जाम्पल एक इसका है, ए assertion देखिए, heavy rainfall is observed in the areas which are close to equator. ये एक स्टेटमेंट है कि इक्वेटर के आसपास जो है हैवी
रेनफॉल होता है, बारिश ज्यादा होती है। और दूसरा लिखा है हाई टेम्परेचर्स एंड मॉइस्चर फॉर ए सुटेबल वेदर फॉर रेन, ये दूसरा है। अब देखिए इसमें देखना है कि पहली बात तो ये देखनी है कि दोनों स्टेटमेंट करेक्ट हैं या नहीं, दूसरा ये देखना है कि क्या इन दोनों में कोई रिलेशनशिप है। इज इट दैट आर एक्सप्लेन्स ए और आर इज द इफेक्ट ऑफ ए, ये सब देखना पड़ेगा। और ये भी हो सकता है कि दोनों फॉल्स। तो अब इसके ऑप्शंस देखो दिए होते हैं, ऑप्शंस इसमें चार होते हैं। वन, बोथ ए एंड आर आर करेक्ट एंड आर इज द करेक्ट एक्सप्लेनेशन ऑफ ए, एक तो ये सही है कि नहीं ये एग्जामिन करना पड़ेगा, यानी ए ऑप्शन ठीक है या नहीं ये एग्जामिन करना पड़ेगा। बोथ ए एंड आर आर करेक्ट बट आर इज नॉट ए करेक्ट एक्सप्लेनेशन फॉर ए, एक ये है। एक दूसरा ये है कि दोनों करेक्ट हो सकते हैं सेंटेंस, लेकिन ये जरूरी नहीं, ये नहीं, ऐसा नहीं है कि आर ए का एक्सप्लेनेशन है या रीजन है या इफेक्ट है। एक ये है कि बोथ आर एंड आर इज ए इज ट्रू एंड आर इज फॉल्स, ये पॉसिबिलिटी भी है। बोथ ए एंड आर आर फॉल्स, ये भी पॉसिबिलिटी है। और आर इज ट्रू एंड ए इज फॉल्स, ये भी हो सकता है। ये इसमें नहीं दिया क्योंकि हम नॉर्मली चार ऑप्शन देते हैं। तो इस तरह के क्वेश्चंस भी अब यूजीसी के नेट एग्जामिनेशन में आते हैं और ये भी हायर एबिलिटी और ये भी मल्टीपल चॉइस है। अच्छा, इसका ये फॉर्मेट की खास वजह से दिया गया है क्योंकि आजकल जो डेटा प्रोसेसिंग होता है वो ऑप्टिकल स्कैनर से कंप्यूटर से होता है और उसका एक खास उसकी एक खास तरह की प्रोग्रामिंग होती है, इसीलिए चार ऑप्शन पांच ऑप्शन ये दिए जाते हैं, उनमें से एक ऑप्शन करेक्ट होता है और तब उसकी डेटा प्रोसेसिंग उससे कर ली जाती है। तो ये देन अब एक अगली चीज आती है। चार तरह के क्वेश्चन हमने आपको बताए जो ऑब्जेक्टिव टाइप है, मल्टीपल चॉइस टाइप है और जो आमतौर पर पब्लिक एग्जामिनेशन में इस्तेमाल होते हैं। और ऐसे टाइप एग्जामिनेशन में पब्लिक एग्जामिनेशन लार्ज स्केल पर नहीं की जा सकती, ये आप जानते हैं। अब देखिए आइटम राइटर कौन हो, ये एक चीज इंपॉर्टेंट है। एक प्रोफेशनल आइटम राइटर की खासियत क्या क्या हो, क्या क्या करेक्टरिस्टिक हो, ये देखिए। He should have deep knowledge and understanding of the subject matter concerned. एक तो ये सुपर, जैसा कि मैंने पहले भी कहा, superficial knowledge से test item नहीं बनाया जा सकती, इसमें deep knowledge and understanding चाहिए। दूसरा, he should have adequate training in the item writing skill. देखिए बगैर training के भी नहीं कर सकता, item writing skill की training उसको। ऐसा हमने बहुत देखा है जिनको बहुत कॉन्फिडेंस है अपनी नॉलेज पर, लेकिन जब वो आइटम बनाने बैठते हैं तो एक दो आइटम से आगे आगे नहीं बढ़ पाते, ये प्रॉब्लम होती है क्योंकि ट्रेनिंग नहीं है उस तरह। तो ये ट्रेनिंग की जरूरत होती है। तीसरा, ही शुड हैव अंडरस्टैंडिंग ऑफ द साइकोलॉजी ऑफ द ग्रुप टू बी टेस्टेड, ये भी जरूरी। देखिए एक ही कॉन्सेप्ट पर, कॉन्सेप्ट अगर एक ही हो, मान लीजिए मैथमेटिक्स में एक कॉन्सेप्ट है परसेंटेज, उसमें सिक्स क्लास के बच्चे के लिए आइटम और नाइन्थ क्लास के बच्चे के लिए एक जैसा नहीं हो सकता, डिफरेंट हो क्योंकि दोनों का लेवल अलग। इसलिए यह समझना बहुत जरूरी है कि जो ग्रुप हम टेस्ट करना चाहते हैं उसका, उसकी एबिलिटीज क्या है, उसका कॉग्निटिव डेवलपमेंट का लेवल क्या है, उसकी लैंग्वेज क्या है, ये सारी चीजें एप्टीट्यूड वगैरह सारी देखना पड़ेगा, उसका डेवलपमेंटल लेवल क्या है, ये सारी चीजें जाननी होगी। इसलिए उसको एक उस ग्रुप की कुछ साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट भी जानने चाहिए। तो इस तरह से तीन चीजें होनी चाहिए एक ही आदमी में, डीप नॉलेज ऑफ द सब्जेक्ट, ट्रेनिंग इन आइटम कंस्ट्रक्शन एंड नॉलेज ऑफ द साइकोलॉजी ऑफ द ग्रुप टू बी टेस्ट, तीन चीजें। ये तीन चीजें एक आदमी में बहुत मुश्किल से मिलेंगी, हार्डली यू कैन फाइंड एनीबडी विद ऑल दीज कैरेक्टरिस्टिक्स, यानी जिसको डीप नॉलेज है लेकिन ट्रेनिंग उसको नहीं है या उसको ग्रुप की साइकोलॉजी के बारे में कुछ भी जानकारी नहीं है, ये पॉसिबिलिटीज।
इसलिए ये जो आइटम राइटिंग है जनरली इट्स ए टीम वर्क, इसमें टीम कई लोगों को बुलाया जाता है जिसमें सभी तरह के लोग होते हैं, जिसमें कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनकी नॉलेज होती है बेसिक सब्जेक्ट की, कुछ ऐसे होते हैं जो जिनको आइटम राइटिंग की ट्रेनिंग होती है और वो आइटम्स के फॉर्मेट को की राइटिंग करते हैं, यानी उसके फॉर्मेट को इम्प्रूव करते हैं अगर फॉर्मेट में कोई डिफेक्ट हो। और इसके बाद ये एक व्यक्ति जो साइकोलॉजिस्ट, साइकोलॉजिस्ट जो उसको आती है ग्रुप के बारे में इसको जानकारी है, वो आइटम का डिफिकल्टी लेवल, आइटम का यू नो एबिलिटी लेवल वो सब देख एग्जामिन कर सकता है। तो इस तरह से कई तरह के लोग बुलाए जाते हैं और इसलिए जितनी भी बड़ी एग्जामिनिंग बॉडीज हैं इंक्लूडिंग यू नो यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन, UGC एंड NTA, आजकल तो नेशनल टेस्टिंग एजेंसी है, वो ये सब काम करती है। तो वो भी एक टेस्ट बनाने के लिए एक ग्रुप बुलाती है, एक आदमी को नहीं बुलाती, ऐसे ही जैसे जैसे नेट के एग्जामिनेशन के आइटम्स हैं, वो एक आदमी नहीं बुलाता, एक ग्रुप बनाता है, NTA इनवाइट करती है, वो बैठते हैं, एक दूसरे के आइटम को एग्जामिन करते हैं, एक आदमी कंस्ट्रक्ट करता है, उसको दूसरा आदमी देखता है और फिर उसको तीसरा आदमी देखता, इस तरह से वो फाइनल करते हैं। तो ये आइटम राइटिंग स्किल जो है ये एक तरह से एक स्पेशलाइज्ड स्किल है और इसको कोई भी ऐसा नहीं है कि किसी को भी दे देंगे वही कर देगा, इट्स नॉट लाइक दैट। नाउ इसको आप देखिए करैक्टरिस्टिक्स ऑफ MCQ स्टेम, स्टेम की क्या करैक्टरिस्टिक होनी चाहिए ये हमको समझना होगा। देखिए स्टेम शुड कंटेन कंप्लीट डेटा और इंफॉर्मेशन रिक्वायर्ड फॉर सॉल्विंग द प्रॉब्लम पोज्ड इन इट। देखिए जैसे मैंने पहले बताया कि स्टेम में दो चीजें होती हैं, एक इंफॉर्मेशन आर गिवन, डेटा आर गिवन, एंड देन व्हाट इज टू बी डन इज आल्सो इंडिकेटेड। ये इंडिकेट किया जाता है क्या करना है रेस्पोंडेंट, लेकिन जो डेटा दिया है वो कंप्लीट होना चाहिए। ये टेस्ट कंस्ट्रक्टर की जिम्मेदारी है कि वो देखे कि जो इन्फॉर्मेशन उसने दी है वो कंप्लीट है कि नहीं, कहीं ऐसा तो नहीं कि कोई इन्फॉर्मेशन मिसिंग हो और उसकी वजह से वो आइटम जो है उसको सॉल्व नहीं किया जा सकता। तो इसलिए कंप्लीट इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए और क्या करना है ये भी बहुत क्लियरली स्पेल आउट किया जाना चाहिए। ऐसा नहीं कि वो समझ में ही ना आएगा क्या करना है, कभी कभी ऐसा होता है कि टेस्ट आइटम आदमी लिखता है तो उसमें यही पता नहीं लिखता इसमें क्या करना है, तो बहुत क्लियरली इसको लिखना चाहिए। स्टेम में दो बातें, डेटा कंप्लीट हो और टास्क टू बी अकॉम्प्लिश्ड इज प्रॉपरली स्पेसिफाइड, ये दो चीजें। अच्छा ये हम पहले भी किसको स्टेम को क्वेश्चन फॉर्म भी हो सकता है, इनकम्प्लीट सेंटेंस भी हो सकता है, ये बता चुके हैं। एक चीज और है स्टेम में या ऑप्शंस में कोई ऐसी चीज ना हो जो ये इंडिकेट करे एक पर्टिकुलर ऑप्शन की हो सकता है, ऐसी चीज से उन लोगों को मदद मिलेगी जिन्हें सही आंसर पता नहीं, जिन्हें नॉलेज है नहीं लेकिन गेस करने की कोशिश करते हैं, किसी वर्ड से उनको क्लू मिल जाता है तो उस बेसिस पर वो गेस कर सकते हैं, ऐसा होना नहीं चाहिए। देखिए इसका एक एग्जांपल हम आपको देते हैं, ये एग्जांपल है विच ऑफ द फॉलोइंग ज्योमेट्रिकल फिगर्स हैज थ्री एंगल्स। देखिए ये क्वेश्चन है, जानबूझ के सिंपल क्वेश्चन हमने लिए हैं जिसके की बात तो समझने में आसानी हो। विच ऑफ द फॉलोइंग ज्योमेट्रिकल फिगर्स हैज थ्री एंगल्स, इनमें से किसके तीन एंगल है, स्क्वायर, रेक्टेंगल, ट्रायंगल, पेंटागन। देखिए इसमें थर्ड में देखिए आप TRI, अगर किसी की नॉलेज अच्छी है, लैंग्वेज अच्छी है और वो TRI का मतलब समझ जाता है, हियर द वर्ड थ्री इन द स्टेम प्रोवाइड्स ए क्लू टू द राइट रिस्पॉन्स। देखिए ये स्टेम में जो थ्री है वो क्लू देता है, इफ द एग्जामिनी इज एबल टू रिलेट इट विद द कंपोनेंट ट्राई इन द ऑप्शन ट्राइंगल। देखिए थर्ड ऑप्शन ट्राइंगल है, अगर वो थ्री और ट्राई को रिलेट कर सकता है देन ही कैन गेट द करेक्ट आंसर जस्ट बाय गेसिंग, वो गेस करता है। तो लैंग्वेज लिखते वक्त चाहे वो स्टेम की लैंग्वेज हो चाहे ऑप्शन की लैंग्वेज हो ये बहुत ध्यान रखने की जरूरत है कि कहीं ऐसा तो नहीं कि कोई वर्ड गेस करने में, आंसर गेस करने में
मदद तो नहीं कर रहा, तो ये सब चीजें भी उसकी एक वो देखनी पड़ती है। ओके, स्टेम की जो लैंग्वेज है वो सिंपल होनी चाहिए और प्रेसाइज होनी चाहिए, यानी एक्चुअली बहुत कॉम्प्लिकेटेड लैंग्वेज, कंपाउंड सेंटेंस और डिफिकल्ट वर्ड्स, इनको अवॉइड करना चाहिए। डिफिकल्ट वोकैबुलरी उसमें नहीं आना चाहिए, क्योंकि हमारा पर्पस लैंग्वेज टेस्टिंग नहीं है, हमारा पर्पस तो सब्जेक्ट का, सब्जेक्ट टेस्ट करना है। अगर टेस्ट फिजिक्स का है या इवन टेस्ट हिस्ट्री का है तो भी, क्योंकि पर्पस ये है कि हिस्ट्री की जो नॉलेज है उसको टेस्ट करें, लैंग्वेज एबिलिटी वो टेस्ट न करें। इसलिए सिंपल टेस्ट हो और सिंपल वर्ड्स हो, सिंपल लैंग्वेज हो और प्रिसाइज हो। इसमें एक्चुअली जो टेस्ट कंस्ट्रक्शन है, जो आइटम बनाने वाला है, उसको उस ग्रुप की लैंग्वेज के लेवल पर आना होगा। इसलिए हम कहते हैं कि साइकोलॉजी भी आनी चाहिए, वो जो ग्रुप है जिसके लिए उसको आइटम बनाना है उसकी जो लैंग्वेज एबिलिटी है उसकी नॉलेज उसको होनी चाहिए, उसके लेवल पर उसको आना पड़े। तो ये इसलिए उसको डिफिकल्ट वर्ड और कॉम्प्लेक्स सेंटेंसेस को अवॉइड करना चाहिए, अदरवाइज इट विल बी टेस्टिंग लैंग्वेज एबिलिटी पार्ट। अच्छा, एक बात और, जो स्टेम है ज्यादा से ज्यादा लैंग्वेज पार्ट उसमें ही आना चाहिए, जहां तक हो सके ऑप्शंस बहुत बड़े बड़े नहीं होने चाहिए, वो जितना छोटा छोटे ऑप्शंस बना सके उतने छोटे हो, और उसमें स्टेम, और दूसरी बात ये, देखिए दो बातें हैं, स्टेम में लैंग्वेज कम से कम हो जिससे कि टाइम बचे, रीडिंग टाइम बचाना है, वरना अदरवाइज अगर स्टेम में पूरा पैराग्राफ आप लिख देंगे तो रेस्पोंडेंट का टाइम तो उसी में निकल जाएगा सर। तो लैंग्वेज कम हो, सिंपल हो, और यानी जो कुछ ऑप्शंस में रिपीट होने की पॉसिबिलिटी हो, यानी कुछ वर्ड्स ऐसे होते हैं जो ऑप्शंस में रिपीट हो जाते हैं, यानी तीन चार ऑप्शंस में वो आ जाए, ऐसे वर्ड्स को कोशिश की जानी चाहिए कि वो स्टेम में ही उसको की तरह इंट्रोड्यूस कर दिया जाए। इस तरह से ये इस तरह स्टेम को लिखा जाना चाहिए। इसके बाद जो ऑप्शंस होते हैं की को मिलाकर, वो एक ही तरह के होने चाहिए, सेम फॉर्म, यानी ऐसा नहीं होना चाहिए कि कई चीजें हैं, एक तो मान लीजिए तीन ऑप्शन तो दो वर्ड्स की है और एक ऑप्शन में तीन या चार या पांच वर्ड्स है, इससे क्या होगा कि जो गेस करने वाला है ना उसको ये टेम्पटेशन हो सकता है कि ये ऑप्शन सबसे अलग नजर आ रहा है, शायद यही आंसर, तो अननेसेसरी मिसगाइड करते हैं इस तरह के ऑप्शंस, जो माने विजिबली सिमिलर होने चाहिए, ये जरूरी है, और दे शुड द ऑप्शन शुड बी ड्रॉन फ्रॉम द सेम कॉन्सेप्ट विच इज बीइंग टेस्टेड। दो बातें हैं, एक तो जो कॉन्सेप्ट टेस्ट किया जा रहा है उसी में से वो हो, उसी से रिलेटेड हो, दूसरा दे शुड लुक सिमिलर, एक जैसे लगे, लैंग्वेज के उसमें भी कंसेप्चुअली भी सभी तरह से एक जैसे लगे, ये होना जरूरी है, और ज़्यादा बड़े सेम फॉर्म में वो होने चाहिए, ये सब इस चीज़ का ध्यान रखना। तो यही चीज़ें हैं जो इस पूरे बिजनेस को टेक्निकल बना देती है। देखिए एग्जाम्पल, देखिए रिलायबिलिटी ऑफ ए मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट इज द करेक्टरिस्टिक that ensures consistency in measurements, indicates as to what construct the test measures, explains how test would be applied in the field, certifies if the test serves its prescribed purpose. ये चार options दिए हैं, आप देख सकते हैं options बहुत लंबे लंबे हैं, बड़े बड़े, और इसका देखिए ये जो item है इसका purpose क्या है, इसका purpose ये है कि जो रेस्पोंडेंट्स हैं उसको रिलायबिलिटी का कॉन्सेप्ट क्लियर है या नहीं, वो रिलायबिलिटी की डेफिनेशन समझते हैं या नहीं, यही हम जानना चाहते हैं, और इसी कोशिश में ये आइटम लिखा गया है, जिसमें स्टेम तो बहुत बड़ा नहीं है,
लेकिन रिलेटिवली ये देखिए ऑप्शंस बड़े बड़े ये चीज अवॉइड करना चाहिए. इस आइटम को देखिए हम कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं. जस्ट सी इम्प्रूव्ड आइटम आप देखिए, क्योंकि इम्पोर्टेंट चीज है पर्पस. द कैरेक्टरिस्टिक ऑफ ए टेस्ट इंडिकेटिंग द डिग्री ऑफ कंसिस्टेंसी ऑफ मेजरमेंट्स ऑब्टेंड फ्रॉम इट्स रिपीटेड एप्लीकेशन ऑफ द सेम सब्जेक्ट सेम ऑब्जेक्ट इज नोन एज. अब देखिए जो पांच पांच छह छह वर्ड्स के ऑप्शन थे एक वर्ड में आ गए. टेस्टिंग वही है, यानी कंटेंट तो वही है. रिलायबिलिटी की डेफिनेशन टेस्ट करने का पर्पज है, ऑब्जेक्टिव वही है, लेकिन फॉर्मेट बिल्कुल बदल गया. लैंग्वेज जो ज्यादा वो स्टेम में आ गई और जो ऑप्शन है वो छोटे हो गए. यहाँ देखिए हियर द स्टेम गिवन इन द प्रीवियस स्लाइड इज आस्क्ड डिफरेंटली. चीज वही है, स्टेम को अलग तरह से किया गया है और ऑप्शन को शॉर्ट कर दिया गया है. तो ये प्रॉपर फॉर्मेट माना जाता है. तो एमसीक्यूज में लैंग्वेज ज्यादा ज्यादा स्टेम में हो, वो भी उतनी जितनी जरूरत है, अननेसेसरी ना हो. तो ये डिपेंड करेगा कि जो आइटम बनाने वाला है उसकी लैंग्वेज कैपेसिटी और उसकी आइटम राइटर आइटम राइटिंग स्किल्स की ट्रेनिंग कितनी है, इस सब पे डिपेंड करें, तब ये आइटम वो ठीक तरह से आइटम बना पाए. अच्छा अब देखिए कुछ ऐसे वर्ड हैं जो हमें स्टेम में इस्तेमाल नहीं करना चाहिए और इवन ऑप्शंस में भी उनको नहीं इस्तेमाल करना चाहिए. जैसे ऑलवेज, नेवर, sometimes, often, occasionally, rarely, mostly, frequent, ये जो words हैं ये हम नहीं करना चाहिए. कहाँ? At least where we are measuring achievement and aptitude, जहाँ हम cognitive abilities का measurement कर रहे हैं, कम से कम वहाँ ये इस्तेमाल नहीं होंगे. देखिए personality test में तो ये होते हैं, जब हम categories बनाते हैं तो always, never ये सब आता है, लेकिन जब हम अचीवमेंट टेस्ट बनाए या एप्टीट्यूड टेस्ट बनाए या मेंटल एबिलिटी टेस्ट बनाए तो फिर ये चीजें इस्तेमाल नहीं. इन वर्ड्स को हम कहते हैं अनसर्टेनिटी वर्ड्स. अच्छा नेगेटिव स्टेम भी नहीं, एज फार एज पॉसिबल नेगेटिव स्टेम शुड बी अवॉइड. देखिए हमने अवॉइडेड वर्ड इस्तेमाल किया है, प्रोहिबिटेड नहीं, ये क्योंकि इसको मना नहीं है. कभी कभी मजबूरी में आदमी को नेगेटिव स्टेम इस्तेमाल करना पड़ता है, लेकिन जहां तक हो सके इसको अवॉइड करना चाहिए. देखिए इसका भी एक एग्जांपल हम आपको देते हैं. ये बहुत से आइटम्स आप पाएंगे गाइड बुक में, बहुत होते हैं ऐसे आइटम. आजकल तो गाइड बुक बहुत पढ़ते हैं ना लोग, और जो गाइड बुक पढ़ते हैं वो कभी नहीं क्लियर कर पाते टेस्ट. विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट द कैरेक्टरिस्टिक ऑफ ए गिफ्टेड चाइल्ड, ये स्टेम है. इसमें चार ऑप्शंस हैं: सुपीरियर इंटेलेक्चुअल कैपेसिटी, अनक्वेश्चन्ड ओबीडियंस टू एल्डर्स, एक्सेप्शनली हाई अचीवमेंट, टेंडेंसी टू क्वेश्चन द रूटीन. ये चार ऑप्शंस हैं. तो जो गिफ्टेड बच्चा है वो उसके लिए ये ऑप्शन टू इज करेक्ट. वो ओबीडियंस उसकी ओबीडियंस तो होती है लेकिन अनक्वेश्चन्ड नहीं होती. वो हर बात को नहीं मानेगा जो उसके रीजन पर खड़ी नहीं उतरी. तो गिफ्टेड चाइल्ड की पहचान होती है ही रीजंस, ही क्वेश्चंस, ही आर्ग्यूस. तो ये नॉट जो है ये है यहाँ. बहरहाल इफ एट ऑल इट इज नेसेसरी टू यूज इट, कभी कभी होता है कि यूज करना मजबूरी होता है तो उसको फिर अलग तरह से या तो कैपिटल में जैसे नीचे दिया हुआ है NOT कैपिटल में लिख दें या उसको इटैलिसाइज कर दें. कोशिश ये हो कि उसको अवॉइड किया जाए, और किसी वजह से अवॉइड नहीं किया जा सकता, लिखना जरूरी है, तो उसको कैपिटल में लिख दें या इटैलिसाइज कर दें. ये चलिए साहब इसके बाद दूसरी कैरेक्टरिस्टिक्स आप देखिए. इफ स्टेम इज इन द फॉर्म ऑफ क्वेश्चन,
ये थोड़े से ग्रामर पॉइंट ऑफ व्यू से, द ऑप्शन शुड नॉट बी फॉलोड बाय पीरियड्स फुल स्टॉप, ये इंपॉर्टेंट बात है. अगर स्टेंट क्वेश्चन फॉर्म है तो हमें ऑप्शंस के बाद फुल स्टॉप नहीं लगाना है, सॉरी फुल स्टॉप लगाना है. क्या मतलब, इफ स्टेम इज इन द फॉर्म ऑफ ए क्वेश्चन द ऑप्शंस शुड नॉट बी, हाँ अगर क्वेश्चन फॉर्म में है तो ऑप्शंस के बाद फुल स्टॉप को फुल स्टॉप नहीं लगाना है, उसको एज इज छोड़ देना होता. और अगर स्टेम इनकम्प्लीट सेंटेंस है तो हर ऑप्शन के बाद फुल स्टॉप लगना है. उसकी वजह यह है कि ऑप्शंस को मिलाकर ही सेंटेंस पूरा होता है, और जब सेंटेंस पूरा होता है तो फुल स्टॉप लगाया जाता है. तो ये चीज उसकी एक बहुत छोटी सी टेक्निकलिटी है, इसको ध्यान रखना चाहिए. देन ये भी देखना चाहिए कि इफ यू कैन श्योर दैट वन एंड ओनली वन ऑप्शन इज द की, ये बहुत ध्यान रखने की चीज है कि जो आपने ऑप्शन दिए हैं उनमें से एक ही करेक्ट हो, एक से ज्यादा उसमें करेक्ट ना हो. और अगर कहीं ऐसा लगता है कि ऑप्शंस में ओवरलैपिंग होना जरूरी है कंसेप्चुअली, देन वन ऑफ देम, वन ऑफ द ऑप्शन शुड बी डिसाइडेडली द बेस्ट आंसर. तो ये दो चीजें ध्यान दिया, तो एक ही आंसर हो या एक बेस्ट आंसर हो डिसाइडेडली, उस पर डिबेट की पॉसिबिलिटी ना हो. द की मस्ट बी टेक्निकली करेक्ट एंड शुड नॉट बी सब्जेक्ट टू डिबेट एंड डिस्कशन. ये बहुत इंपॉर्टेंट आस्पेक्ट है. कभी कभी कीज के बारे में काफी डिस्कशन होता है. आजकल तो लोग कोर्ट में चले जा रहे हैं इसके लिए, आपको पता है आजकल जितने केसेस कोर्ट में जा रहे हैं मल्टीपल चॉइस में, एनटीए के और यूपीएससी के, इसके यूजीसी के, उसकी वजह यही होती थी कि ऐसा लगता था कि एक आइटम में सारे ही करेक्ट आंसर हैं, या एक से ज्यादा करेक्ट आंसर है, या किसी में कोई भी कंप्लीटली करेक्ट आंसर नहीं है. इस तरह की चीज होती थी और कुछ ऐसे आइटम को निकालना पड़ता था, हटाना पड़ता था, और उनको हटाकर ही स्कोरिंग की जाती थी. तो ये चीजें, और कभी कभी आजकल जब एक क्वेश्चन की वजह से भी कोई कोर्ट चला जाता है तो रिजल्ट नहीं डिक्लेयर होता, और उसमें महीनों निकल जाते हैं उसका फैसला होते होते. तो ये चीज है. अच्छा, उसमें आजकल ये होने लगा है कि इनवाइट किए जाते हैं जो रेस्पोंडेंट्स हैं उनके ऑब्जेक्शंस रिजल्ट निकालने से पहले, कि आपको भाई किसी आइटम के बारे में एतराज है तो बताइए. और जब ये एतराज, उसका टाइम दिया जाता है कि इस डेट तक आप अपने ऑब्जर्वेशन दीजिए कि आपको कौन से आइटम में किस बात पर एतराज है और किस बात पर कन्फ्यूजन है. तो उसको फिर जो लोग टेस्ट बनाते हैं उनसे कंसल्ट करके उसको फिर उसके बारे में फैसला किया जाता है कि ये ठीक है, एजिटेड रहना चाहिए या इसको निकाल दें. ये चीजें की जाती हैं. इसलिए ये पार्ट बहुत इम्पोर्टेंट है कि डिबेट ऐसे ऑप्शन ना हो जो जिसके बारे में डिबेट हो कि ये करेक्ट भी हो सकते हैं या करेक्ट नहीं भी हो सकते. हाँ, नेक्स्ट चीज ये है कि भाई ऑप्शंस कितने हो, नंबर ऑफ ऑप्शंस. वैसे तो कॉमनली 4 ऑप्शन टेस्ट आइटम ज्यादातर एग्जाम में रखे जाते हैं, लेकिन 3 से 5 तक ऑप्शंस इसमें होते हैं. और ये डिपेंड करता है कि किस एज ग्रुप के लिए आप टेस्ट बना रहे हैं. डिपेंड ऑन नेचर ऑफ द सब्जेक्ट एंड द एज ग्रुप ऑफ रेस्पोंडेंट्स, ये दोनों पे डिपेंड करता है. जैसे छोटे बच्चों के लिए 3 ऑप्शन टेस्ट को ठीक अच्छा माना जाता है जो ज़्यादा वर्क करता है. खासकर अगर मल्टीपल चॉइस टेस्ट आपको प्राइमरी स्कूल में इस्तेमाल करना है तो 3 ऑप्शन टेस्ट जो है वो ज़्यादा अच्छा वर्क करते हैं ये. और इसमें क्या होता है कि इसमें क्योंकि गैसिंग का चांस वैसे ज़्यादा होता है, लेकिन एलिमेंट्री स्कूल के बच्चों के लिए इनको ये ठीक रहते हैं. और अगर 5 ऑप्शन रखे जाएं
तो उसमें गैसिंग की प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा कम नहीं होती, 5% कम हो जाती है। लेकिन 5 ऑप्शंस के आइटम्स बनाना काफ़ी मुश्किल होते हैं, यानी 3 डिस्ट्रक्टर ही ढूंढने मुश्किल हो जाते हैं, एक और एक्स्ट्रा ढूंढना पड़े तो और मुश्किल हो जाते हैं। इस तरह से 4 ऑप्शंस हैं उनको ऑप्टिमम माना जाता है, और ज़्यादातर एग्जामिनेशन में 4 ऑप्शन मल्टीपल चॉइस टेस्ट ही इस्तेमाल होते हैं। तो ये नंबर ऑफ और बाकायदा देखिए ये जो कितने ऑप्शंस होने चाहिए इस पर रिसर्च हुई, और रिसर्च के बेसिस पर ये पाया गया कि जो 4 ऑप्शन हैं दीज आर द ऑप्टिमम, दिस इज द बेस्ट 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 चॉइस। बहुत ज़्यादा होंगे तो भी दिक्कत है, और बहुत कम होंगे तो भी। और एक्चुअली ऐसे टाइप टेस्ट है वो दैट हैज इनफाइनाइट नंबर ऑफ ऑप्शन इन साइड, जो ऐसे टाइप है वो भी ऑप्शन उसमें भी है लेकिन वो इनफाइनाइट, तो इसलिए उनको भी इस तरह से इंटरप्रेट किया जा सकता है। एनी वे अब कुछ इसके ग्रामेटिकल आस्पेक्ट भी है। इन द इनकम्प्लीट सेंटेंस फॉर्मेट ऑल ऑप्शन शुड बी ग्रामेटिकली करेक्ट इन रिलेशन टू द स्टेप। फैक्ट ये है कि स्टेम और ऑप्शन किसी भी ऑप्शन को मिलाकर सेंटेंस पूरा होना चाहिए। द स्टेम फॉलोड बाय रिस्पांस शुड फॉर्म ए कंप्लीट सेंटेंस। ये बहुत से आइटम्स नहीं होता, ये हमने देखा। इवन बहुत सी जो अच्छी ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो एग्जामिनेशन कर रही हैं कंडक्ट कर रही हैं उनके प्रिंटेड बुकलेट्स में हमने देखा कि ये कई जगह ये चीज़ नहीं चढ़ी, क्योंकि क्वेश्चन इनकम्प्लीट टाइप है और ऑप्शन मिला के वो सेंटेंस पूरा नहीं हो रहा है। इस चीज़ का ध्यान रखना है कि जब इनकम्प्लीट सेंटेंस कंप्लीट हो, ऑप्शन के साथ कंप्लीट हो, तो वो पूरा कंप्लीट सेंटेंस बन जाना चाहिए और फुल स्टॉप उसके साथ होना चाहिए। और अगर क्वेश्चन फॉर्म में है तो फिर वो जाहिर है क्वेश्चन फॉर्म के साथ ही स्टेटमेंट पूरा हो जाता है, पूरा स्टेटमेंट वहीं तक हो जाता है। उसके बाद ऑप्शन में तो एक वर्ड भी हो सकता है, ऑप्शन कैन बी ए वर्ड ए फ्रेज और नंबर्स और सिंबल्स कुछ भी हो सकता है, और उनके बाद फुल स्टॉप नहीं लगाया जाता। ये पहले भी हम बता चुके। अच्छा एक चीज और, ऑप्शंस इंक्लूडिंग द की शुड बी प्रेजेंटेड इन द रेंडम ऑर्डर। है क्या जो की पोजीशन है उसको हर क्वेश्चन पे रेंडमाइज करना चाहिए। आइडियली इफ देर आर 100 क्वेश्चंस इन द टेस्ट, 25 ऑफ देम शुड हैव देयर की एट ए, 25% एस बी, 25% एट सी एंड 25 एट। तो इस तरह इसको रेंडमाइज करें कि करीब करीब की पोजीशन इक्वल डिस्ट्रीब्यूट हो, मानी पोजीशन ऑफ की इज अप्रोक्सीमेटली इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड ओवर द ऑप्शंस। ये जरूरी इसलिए है, मान लीजिए ऐसा नहीं हो तो गेसिंग के चांसेस जो ऐसे आदमी के लिए जो सब्जेक्ट बिल्कुल नहीं जानता और सिर्फ रेंडमली यू नो मार्किंग करता है, टिक मार्क कर देता है, तो वो ज़्यादा क्वेश्चन वो ठीक कर देगा। मान लीजिए हम एक टेस्ट ऐसा बनाते हैं जिसकी हर क्वेश्चन में की को हमने सी और डी पर प्लेस कर दिया, यानी 50% सी पर की है और 50% डी पर, और इंसिडेंटली जो एग्जामिनी है जो सब्जेक्ट नहीं जानता, वो हैज नॉट स्टडीड एनीथिंग, वो क्या करेगा, ही विल आंसर ओनली बाय गेसिंग, एंड इफ इंसिडेंटली he decide to tick mark on all items at D. अगर मान ले उसको सोचे कि ठीक है मैं हर आइटम पर डी पर टिक मार्क कर देता हूँ, तो 50% मार्क्स उसके करेक्ट हो जाएंगे, यानी he will get 50% स्कोर। उसको कुछ नहीं आता लेकिन 60% स्कोर उसका 50% आ जाए। तो इसलिए ये कहते हैं कि रेंडमाइज किया जाना चाहिए इसको की को। अच्छा
रेंडम ऑर्डर होना चाहिए इसको, और अगर की में नंबर्स हैं, न्यूमेरिकल है अगर की, तो उनको हम इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग ऑर्डर में रख सकते हैं, तो वो अपने आप रेंडमाइज हो जाएगी. और इफ की, इफ यू नो ऑप्शंस आर वर्ड्स इंक्लूडिंग की, देन दे मे बी प्लेस्ड इन अल्फाबेटिक ऑर्डर. ये देखिए, ये हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है. मेन थिंग इज इट इज फॉर द टेस्ट कंस्ट्रक्टर टू डिसाइड एज टू हाउ टू रेंडमाइज द पोजिशन ऑफ, वो कैसे करेगा वो तो वो डिसाइड करेगा, लेकिन ये सिर्फ सजेशंस हैं कि उसको किया जाए. देखिए अब एक एक आइटम हम लेते हैं. ऑल माइनॉरिटीज इन इंडिया हैव कॉन्स्टिट्यूशनल राइट टू एस्टेब्लिश एंड एडमिनिस्टर एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस ऑफ देयर ओन चॉइस अंडर आर्टिकल, इनकम्प्लीट सेंटेंस है, लेकिन ऑप्शंस न्यूमेरिकल है 16, 21, 30, 45, और इनको डिक्रीजिंग ऑर्डर में लिख दिया गया. द ऑप्शन ऑफ द ऑप्शन ऑफ द आइटम गिवन अबव आर नंबर्स, देयरफॉर दे हैव बीन प्लेस्ड इन इंक्रीजिंग ऑर्डर. तो इनको डिक्रीजिंग ऑर्डर में भी रख सकते हैं. हम 45 को 1 पर रख सकते हैं, 45, 30, 21 एंड 16 ऐसे भी रख सकते हैं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा. तो हम कौन सा ऑर्डर लें और इससे क्या होगा, देखिए इसमें एडवांस मान लीजिए सारे 100 आइटम ऐसे ही हैं जिनके रेस्पॉन्सेज न्यूमेरिकल हैं, जैसे मैथमेटिक्स में कभी कभी होता है, तो उस केस में हम ये पैटर्न फॉलो करेंगे तो की पोजिशन अपने आप रेंडमाइज हो जाएगी, अपने आप अपना अपनी जगह वो ढूंढ लें. तो ये चीज इसमें देखना है. ऐसे एक दूसरा आइटम हमने लिया है जिसके ऑप्शन वर्ड्स हैं और इनको अल्फाबेटिकली अरेंज किया गया. द कैरेक्टरिस्टिक ऑफ ए टेस्ट बाय वर्च्यू ऑफ विच इट मेजर्स व्हाट इट इज सपोज्ड टू मेजर. द कैरेक्टरिस्टिक ऑफ ए टेस्ट बाय वर्च्यू ऑफ विच इट मेजर्स व्हाट इट इज सपोज्ड टू मेजर इज कॉल्ड फेयरनेस, ऑब्जेक्टिविटी, रिलायबिलिटी, वैलिड. तो वैलिडिटी इज द करेक्ट आंसर. और बाकी तीन ऑप्शंस हैं उनको अल्फाबेटिकल ऑर्डर में लिखा गया है. फेयरनेस के बाद में फुल स्टॉप रह गया, शायद ये फुल स्टॉप आना चाहिए, ऊपर वाला नंबर वन है, वो इस तरह से इसको करना चाहते थे. ओके, नाउ वी विल पास ऑन टू दी नेक्स्ट. अब कुछ और बातें इनके बारे में. ऑल ऑप्शन टू बी क्लेजिबल सो दैट ईच अट्रैक्ट्स ए रीजनेबल नंबर ऑफ रेस्पॉन्डेंट. ये इंपॉर्टेंट बात है, ये हम पहले भी कह चुके हैं कि सारे आइटम प्लॉजिबल हो. प्लॉजिबल का मतलब ये है कि देखने में सिमिलर लगे, एक जैसे लगे, और कंसेप्चुअली भी यू नो ऑप्शन टू बी ड्रॉन फ्रॉम द सेम कॉन्सेप्ट फ्रॉम विच की हैज बीन ड्रॉन, उसी कंटेंट एरिया से आए जहां से की आई है. तो इस तरह से देखने में जो आदमी नहीं जानता सब्जेक्ट को, उसको लगे कि ये हर एक ऑप्शन जो है वो आंसर हो सकता है. इस तरह से हम कहते हैं वो प्लॉजिबल. द डिस्ट्रक्चर शुड बी कंसेप्चुअली रिलेटेड टू द की बट डिसाइडेडली रॉन्ग. ये जो डिस्ट्रक्टर्स हैं वो की से रिलेटेड हो, बात वही है, उसी कंटेंट एरिया से आए, उसी फील्ड से आए, उसी प्रिंसिपल या कॉन्सेप्ट से आए, लेकिन डिसाइडेडली रॉन्ग, गलत. एक ये चीज है. इसके बाद मिनिमाइज द यूज ऑफ नन ऑफ द अबव एंड ऑल द अबव एज ऑप्शंस. बहुत सवालों में आपको ये मिलता है, और ये कब होता है, ये तब होता है जब टेस्ट बनाने वाला एक ऑप्शन प्लॉजिबल ऑप्शन या प्लॉजिबल डिस्ट्रक्टर्स नहीं कंस्ट्रक्ट कर पाता, नहीं ढूंढ पाता. जब हम टेस्ट बनाते हैं कभी कभी ऐसा होता है कि एक आंसर है वो तो हमको पता है, दो ऑप्शन हमको अच्छे मिल गए, अब तीसरा ऑप्शन हमको मिल ही नहीं रहा, और कंसेप्ट ऐसा लग रहा है कि इसको टेस्ट करना चाहिए,
और क्वेश्चन को जरूर रखना, तो नन ऑफ द अबव वगैरह हम लिख देते या ऑल द अबव इस तरह का लिख देते, ऐड कर देते. तो इसको अवॉइड करना चाहिए, ये कंफ्यूजन पैदा करता है. इसमें भी हम ये नहीं कह रहे कि ये प्रोहिबिशन इसमें नहीं है, मिनिमाइज है जहाँ तक उसके अवॉइड करें. तो नन ऑफ द अबव और ऑल द अबव ये ऑप्शन जो है मल्टीपल टाइप क्वेश्चन में न रखे जाए. अब देखिए नेक्स्ट चीज आती है, व्हेन स्कोर आर टू बी इंटरप्रेटेड बाय यूजिंग क्राइटेरियन रेफरेंस अप्रोच फॉर टेकिंग डिसीजंस अबाउट एग्जामिनीज, करेक्शन फॉर गेसिंग मस्ट बी यूज मस्ट बी अप्लाइड. देखिए जो एक कहते हैं नेगेटिव मार्किंग होगी या नहीं होगी, ये नेगेटिव मार्किंग इज नथिंग बट करेक्शन फॉर गेसिंग. ये नेगेटिव मार्किंग जो है वो करेक्शन फॉर गेसिंग है, जो गेसिंग से करेक्ट हो जाते हैं उतने पोर्शन को माइनस कर दिया जाता है. बाकायदा इसकी भी एक थ्योरी है और ये कैलकुलेट कर लिया जाता है कि किसी भी इंडिविजुअल ने प्योरली गेसिंग के बेसिस पर कितने आइटम ठीक कर लिए होंगे, उतने स्कोर उसके स्कोर में से घटा दिए माइनस कर दिए. तो ये गेसिंग करेक्शन है. और गेसिंग करेक्शन कब जरूरी है, जब व्हेन स्कोर्स आर इंटरप्रेटेड इन टर्म्स ऑफ क्राइटेरियन रेफरेंस, यानी ऐसे केसेस में जहां कट स्कोर एक तरह से पास मार्क दिया हुआ हो, जैसे मास्टरी लर्निंग टेस्ट होता है, मास्टरी टेस्ट होता है, उसमें होता है कि 60% पर मास्टरी मानी जाएगी या 70% पर मानी जाएगी. तो उसमें अगर किसी ने गेसिंग से कुछ आइटम ठीक कर दिए तो उसकी मास्टरी एक्चुअल मास्टरी नहीं है, वो मास्टरी लेवल तक गेसिंग से पहुंच गया है, 85% तक गेसिंग से पहुंच गया है. तो जितने वो गेस प्रोबेबली जितने गेस कर लिए हैं उतने माइनस कर दिए जाते हैं. तो ये ऐसे केसेस में करेक्शन फॉर गेसिंग अप्लाई करना जरूरी है. दूसरा, अगर नॉर्म रेफरेंसिंग है, यानी सर एक मिनट, सर एक मिनट, ये माइक्रोफोन जिसका ऑन है प्लीज ऑफ कीजिए. आप अपना माइक्रोफोन ऑफ करिए. हाँ सर, कंटिन्यू कीजिए सर. हाँ देखिए, और अगर स्कोर इंटरप्रिटेशन नॉर्म रेफरेंस है उस केस में, जैसे सिलेक्शन टेस्ट होते हैं, सेलेक्शन टेस्ट और कंपटीशन टेस्ट जॉब के लिए एडमिशन के लिए, ये सारे नॉर्म रेफरेंस होते हैं. उनमें क्या होता है कि कोई आमतौर पर फिक्स क्राइटेरिया नहीं होगा कि इस मान लीजिए आपके पास 20 सीट है और आपने 1000 कैंडिडेट को टेस्ट दिया, तो आप कोई पहले से कट स्कोर फिक्स नहीं कर सकते कि इतने मार्क्स आ जाएंगे तो उसके बाद हम सबको एडमिशन दे दें, क्योंकि आपके पास सीट लिमिटेड है. इसलिए हम उसको क्या करेंगे कि जो बेस्ट 20 होंगे उनको एडमिशन दे दें, वट एवर देयर स्कोर, स्कोर जितना भी. तो ये जो है इसको कहते हैं नॉर्म रेफरेंसिंग, नॉर्म रेफरेंस इंटरप्रिटेशन, जब सिलेक्शंस के लिए हो टेस्ट और जब यू नो किसी भी तरह के सिलेक्शंस के लिए हो, तो हम ये करते हैं. उस केस में गेसिंग करना, गेसिंग फॉर करेक्शन, आई मीन सॉरी करेक्शन फॉर गेसिंग यूज करना जरूरी नहीं है. इस पर भी बाकायदा रिसर्च हुई है और ये पाया गया कि करेक्टेड स्कोर्स एंड अनकरेक्टेड स्कोर आर वेरी हाईली कोरिलेटेड एंड रैंक्स, फाइनल रैंक्स आर नॉट डिस्टर्ब इवन इफ यू यूज करेक्शन फॉर गेसिंग. जो रैंकिंग होती है वो डिस्टर्ब नहीं होती, और क्योंकि रैंकिंग के बेसिस पर ही सिलेक्शन होता है. तो करेक्शन फॉर गेसिंग क्राइटेरियन रेफरेंस टेस्ट के लिए जरूरी है, नॉर्म रेफरेंस के लिए ऑप्शनल है. तो ये थोड़ा सा दोनों में डिफरेंस भी दिख लेना चाहिए. चलिए ये चीज तो हम कल कर चुके हैं, इसलिए इसको ज्यादा करने. सप्लाई टाइप टेस्ट क्वेश्चंस क्या क्या होते हैं, है ना, इसमें क्या है, देखिए फिल इन द ब्लैंक्स टाइप है, शॉर्ट आंसर टाइप है और लॉन्ग आंसर टाइप. और ये चीजें हम कल डिस्कस कर चुके, इसको रिपीट नहीं करेंगे.
ये शॉर्ट आंसर के बारे में डिस्कशन थोड़ा सा कर सकते हैं। ये भी इसमें क्या है कि ये भी एक तरह से ऐसे टाइप ही होते हैं। इंडिविजुअल रेस्पोंडेंट हैज टू प्रोड्यूस आंसर एंड ही हैज टू राइट आंसर इन सम लैंग्वेज बट नॉट वेरी लॉन्ग। इसमें दो सेंटेंस, एक सेंटेंस, इतने छोटे आंसर्स होते हैं, उन्हीं को हम शॉर्ट आंसर कैटेगरी में रख सकते हैं। तो इनकी अपनी खासियत है क्योंकि अच्छा शॉर्ट आंसर क्वेश्चंस आमतौर पर रिकॉल रिकॉग्निशन तक, उससे ऊपर नहीं जाते, क्योंकि जब आप आर्गुमेंटेशन, एनालिसिस, सिंथेसिस, इवेल्यूएशन इस तरह की एबिलिटीज टेस्ट करोगे तो उसमें तो सफिशियंट लैंग्वेज चाहिए, तो इसलिए शॉर्ट आंसर क्वेश्चन रिकॉल और रिकॉग्निशन कहते हैं। और जहां क्वांटिटेटिव आस्पेक्ट टेस्ट करने हो या यू नो ग्राफिकल आस्पेक्ट टेस्ट करने हो तो ये शॉर्ट आंसर क्वेश्चंस यूजफुल रहते हैं। इनको आसानी से बनाया जा सकता है, कंस्ट्रक्शन आसान है और इसके लिए किसी स्पेशल ट्रेनिंग की जरूरत नहीं होती। बस ये ध्यान रखना है कि जो बुक है उसमें से सेंटेंस उठाकर नहीं बनाने चाहिए आइटम, क्योंकि उससे रेस्पोंडेंट्स को फायदा होता है, आंसर गेस करने में मदद होती है। अच्छा देखिए, लेकिन इसकी अपनी एक खासियत भी है कि ये ऐसे टाइप क्वेश्चन से बेहतर होते हैं इन द सेंस दैट दे कैन सैंपल कंटेंट बेटर। ये ज्यादा यानी सिलेबस का ज्यादा हिस्सा सैंपल कर सकता है, ये इसकी एक पॉजिटिव होती है। जबकि ये हायर इंटेलेक्चुअल एबिलिटीज को टेस्ट नहीं कर सकता, ये बता दिया हमने। और इसकी भी ऑब्जेक्टिव स्कोरिंग नहीं हो सकती, रिलेटिवली ऑब्जेक्टिव तो ये है। शॉर्ट आंसर क्वेश्चन हुज आंसर इज आई मीन रिस्पॉन्स इज गिवन इन टर्म्स ऑफ ब्रीफ लैंग्वेज इज रिलेटिवली ऑब्जेक्टिवली स्कोरेबल कंपेयर टू एसे टेस्ट। एसे टेस्ट तो हाईली सब्जेक्टिव होता है, इसमें सब्जेक्टिविटी को हम थोड़ा सा कम कर सकते हैं। एक एग्जाम्पल हमने दिया है, व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ रिलायबिलिटी ऑफ ए मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट, तो एक सेंटेंस में उसको लिखा जा सकता है, और बहुत कोई करेगा तो दो सेंटेंस लिख देगा। तो इस तरह के जो आइटम है वही शॉर्ट आंसर होते हैं। वैसे एग्जामिनेशन में आजकल आइटम आ रहे हैं उनको भी कई तरह के, जैसे मैं बताता हूँ आपको कि यूपीएससी में मोस्टली तीन तरह के ऐसे क्वेश्चन आते हैं, क्योंकि वहाँ जो सिविल सर्विस मेन होता है वो डिस्क्रिप्टिव होता है पूरा। तो उसमें कुछ क्वेश्चन होते हैं जिनमें 250-300 वर्ड्स का ऐसे लिखना होता है, कुछ ऐसे होते हैं जिनमें 150 वर्ड का लिखना होता है, और कुछ ऐसे भी होते हैं 50 वर्ड में 60 वर्ड्स का आंसर, वो बहुत छोटे होते हैं। तो ये पैटर्न आजकल चल रहा है ऐसे टाइप्स में कि सभी तरह के क्वेश्चन हों, और उसका एडवांटेज ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट सैम्पलिंग हो जाएगी और उसकी कंटेंट वैलिडिटी टेस्ट की बढ़ जाएगी। ऐसे टाइप के बारे में हम कल कर चुके, अब इसमें कुछ नहीं करना है। ओके, ये सब हम कर चुके कल। हाँ, अब देखिए, अब एक सवाल आता है, विच टाइप्स ऑफ आइटम्स टू यूज, अब कैसे टाइप आइटम यूज करें। देखिए, एसे और शॉर्ट आंसर इस्तेमाल करें और एमसीक्यूज हम यूज ना करें तो भी हम कंटेंट वैलिडिटी को बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ा सकते, यानी कंटेंट सैम्पलिंग बहुत ज़्यादा नहीं हो सकती। इसलिए आजकल एक कॉन्सेप्ट आ रहा है कि कंप्रिहेंसिव एग्जामिनेशन के लिए तीनों टाइप के आइटम्स होना जरूरी है। किसी भी क्वेश्चन पेपर में हम तीनों तरह के आइटम रख दें तो उसकी कंटेंट वैलिडिटी अच्छी होगी और उससे मेजरमेंट भी अच्छा हो सकता है। और जैसे 50% वेटेज हम मल्टीपल च्वाइस क्वेश्चंस को दे सकते हैं, यानी अगर 100 मार्क्स का कोई पेपर है तो उसमें 50% के यानी 50 मार्क्स के मल्टीपल च्वाइस क्वेश्चन दे सकते हैं, 30 मार्क्स के शॉर्ट आंसर क्वेश्चन दे सकते हैं और 20 मार्क्स का एक लॉन्ग एसे। एक कंप्रिहेंसिव एसे ठीक ठाक एक अच्छा सा टॉपिक ढूंढे उसका एक कंप्रिहेंसिव एसे जिसमें एनालिसिस, सिंथेसिस, आर्गुमेंटेशन सब कुछ आ जाए,
वो हम दे सकते हैं। तो उससे क्या होगा कि लैंग्वेज एबिलिटी भी टेस्ट हो जाएगी और एक यू नो एक कंप्रिहेंसिव कंटेंट टेस्टिंग भी हो जाएगी, कंटेंट वैलिडिटी भी टेस्ट की बढ़ जाएगी। तो ये चीज उससे होगी। अब एक कितने टाइम का कोई टेस्ट हो इसके बारे में भी कुछ रूल्स हैं जो पब्लिश्ड हैं, अवेलेबल हैं लिटरेचर में। लाइक 30 seconds फॉर ट्रू फॉल्स, एक ट्रू फॉल्स आइटम के लिए 30 सेकेंड का टाइम, मल्टीपल चॉइस टेस्ट के लिए 60 सेकेंड का टाइम, मैचिंग आइटम के लिए 90 सेकेंड्स का टाइम, और एक शॉर्ट आंसर क्वेश्चन जिसका एक या दो सेंटेंस में ही जवाब देना है तो 120 सेकेंड जरूरी है, क्योंकि उसमें थोड़ा सा थॉट प्रोसेस उसमें इन्वॉल्व है, ऑर्गेनाइजेशन लैंग्वेज का इन्वॉल्व है, और 10 से 15 मिनट का टाइम एक ऐसे क्वेश्चन लिखने, यानी उसकी लेंथ इतनी हो कि वो 10 से 15 मिनट में लिखा जा सके। तो इसलिए 1 hour फॉर 50 item टेस्ट, 2 hours फॉर 100 MCQs, अगर किसी टेस्ट में 100 item है तो 2 घंटे का होना चाहिए, उसमें टाइम 2 घंटे भी ज़्यादा है थोड़ा सा, लेकिन ठीक है यू नो इन फेवर ऑफ द रेस्पोंडेंट्स। और जो लॉन्ग आंसर टेस्ट है तो उसमें 2.5 से 3 घंटा, जिसमें 10-12 ऐसे क्वेश्चंस का आंसर देना हो और जिसमें 250 से लेकर 300 वर्ड्स लिखने हो, ये हैं जो टाइम के बारे में कुछ लिटरेचर में चीज़ें मिलती हैं। और इसके बाद मैं आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया करता हूँ, बहुत ध्यान से आपने सुना, और ये भी ध्यान रखें कि मैं कोई एक्सपर्ट नहीं हूँ, एक मामूली टीचर हूँ, जो कुछ मैं जानता हूँ वो आपके सामने पेश करता हूँ। इसके बाद आप मुझसे सवाल पूछ सकते हो। थैंक यू सर, थैंक यू वेरी मच सर, आपने ये बात कह के, दिस इज अ साइन ऑफ मॉडेस्टी सर, जो आपने ये बात कही कि मैं एक्सपर्ट नहीं। सर क्वेश्चन आंसर्स का सीरीज सर मैं शुरू करने जा रहा हूँ सर, और सबसे पहले सर मैं ही मुझे ही मेरे पास एक क्वेश्चन था सर, मैं क्वेश्चन शिवान, हाँ मैडम मैं इनवाइट सर, हाँ मैडम हेलो, ओके हाँ मैं क्वेश्चन पूछता हूँ, मैं आपको फिर इनवाइट करता हूँ। पंकज ये चौहान सर, मेरा ये क्वेश्चन था कि जनरली सीटेट और यूजीसी नेट वगैरह में एक तरह एक स्टैंडर्ड का क्वेश्चन आजकल देखने को मिल रहा है जिसमें ऑप्शंस दो रहते हैं, लेकिन उसके बाद उसमें जो ऑप्शंस डालते हैं ओनली ए ओनली बी नाइदर ए एंड बी और बोथ ए और बी, तो ये इस तरह के क्वेश्चन सही है सर? हाँ, ये भी उसी में आते हैं, देखिए वो जो मल्टीपल फेसेट टाइप है ना, वो उसी में आता है। आवाज आ रही है ना मेरी? हेलो जी सर, आवाज आ रही है। देखिए मैंने जो मल्टीपल फेसेट टाइप बताए हैं ना, जी जी, और वो जो एसएसएल विजन वाले हैं, एसएसएल विजन वाले हैं, जी जी जी, आवाज इको कैसे आ रही है? नहीं ठीक है सर, आवाज आ रही है सर, नहीं इको करने के बाद मुझे दोबारा ट्राई कीजिए, कुछ प्रॉब्लम है सर, आप भी अपना म्यूट कर लेंगे तो ठीक हो जाएगा। हाँ सर बोलिए सर। हाँ ठीक है, अच्छा हाँ बताइए, मैंने बताया ना कि ऐसे क्वेश्चन भी होते हैं और उनको भी मल्टीपल फेसेट टाइप कहते हैं, A is correct, B is correct, A and B are correct, you know, like that. Both A and B. Both इस तरह का है, जो assertion region वाला है. देखिए अब मेरी म्यूट हो रही है मेरी आवाज़. हाँ सर, मैं असल में म्यूट खोला हूँ सर, एक चीज और पूछना था सर सातवीं साथी साल कि एक और भी ऑप्शन आता है कि जैसे लास्ट ऑप्शन डी दे देते हैं, ऑल ऑफ द अबव और नन ऑफ द अबव, इसके बारे में मैंने बताया इसको अवॉइड करना चाहिए, मजबूरी बहुत मजबूरी हो तो दीजिए, और ये तभी दिया जाता है जब एक यू नो प्लॉजिबल डिटेक्टर अवेलेबल नहीं होता या एक डिटेक्टर सुटेबल नहीं मिलता, तो कभी कभी
और हमें लगता है कि भाई आइटम अच्छा है, जो कॉन्सेप्ट है इसका टेस्टिंग हो जाएगा, तो उस केस में हम इसको ऐड कर सकते हैं, है ना। इसका प्रोहिबिशन नहीं है, बल्कि एडवाइज किया जाता है इसको अवॉइड करना चाहिए। और सर, सबसे पहले आपको नमस्कार करूंगी सर कि आपने बहुत ही बारीकी से और बहुत बहुत सिलसिले से आपने बहुत क्रमबद्ध तरीके से आपने बहुत अच्छी बातें हम लोगों को बताई क्वेश्चन फॉर्मेशन के लिए। सर मैं मेरा एक एक्चुअली क्वेश्चन नहीं था, आपसे जानना था सर कि ये जो ट्रेनिंग वाली बात आपने कही कि इसके लिए एक प्रॉपर ट्रेनिंग होनी चाहिए, ये कौन सा इंस्टीट्यूशन ट्रेनिंग देता है, कैसे ट्रेनिंग ये लिया जा सकता है सर, और इसके लिए क्या करना होगा? एक्चुअली अब तो ये सारी यूनिवर्सिटीज को देखिए, अब हो क्या रहा है आपको पता है, अब तो एडमिशन भी मल्टीपल चॉइस टेस्ट से होने लगे। बीए में भी एडमिशन, अब तो यूजीसी ये चाहती है कि सारी एडमिशन भी टेस्ट के बेसिस पर हो। Yes, तो अब तो सारी यूनिवर्सिटीज में सभी टीचर्स को इसकी ट्रेनिंग होनी चाहिए, और इसका जो इनिशिएटिव है वो यूनिवर्सिटीज ने वो अपने यहाँ जैसे आपने जो एचआरडीसीज हैं उनमें टीचर्स को ट्रेनिंग करवाए, और ये मैंने अपने एएनयू के उसमें सजेस्ट भी किया है, और हो सकता है कोई वर्कशॉप इसमें हो, हमारे जो वहाँ के डायरेक्टर हैं उनको ये बात समझ में आई कि अब हम मल्टीपल चॉइस और दूसरे जो टेस्ट आइटम है उनको कंस्ट्रक्ट करने की भी जो यंग टीचर्स हैं उनको ट्रेनिंग दें, तो ये तो अब यूनिवर्सिटीज को करना पड़ेगा ट्रेनिंग देनी। यस सर, सर इसके लिए हमको एक्सपर्ट्स बुलाने होंगे एचआरडी से और इसको ऑर्गेनाइज करना होगा, या उनके यहाँ ट्रेनिंग चलते रहते हैं टाइम टू टाइम, उसमें हमको इंक्लूड हो जाना होगा? हाँ, एक्चुअली जो ऑर्गेनाइजेशन ये काम करती रही है ना, और या जो इंडिविजुअल बहुत लंबे टाइम से टेस्टिंग ऑर्गेनाइजेशन से जुड़े हैं वो yes, लोग ट्रेनिंग में एक्सपर्ट जो बनाए जा सकते हैं, इसमें कोई वो नहीं है। ओके सर, वन मोर क्वेश्चन सर, प्लीज सर, क्वेश्चन नहीं है ये भी क्वेरी है सर। सर मैं ये पूछ रही हूँ कि ये ट्रेनिंग जो होती है जो एचआरडी वगैरह या कुछ इस तरह से कोई सेंटर अगर करवाता है, ऑथेंटिक सेंटर करवाता है, तो क्या इसके इसका सर्टिफिकेट देता है और इसका कोई वैलिडिटी होता है कि फर्दर लेवल पर जा करके क्वेश्चन सेटर कोई हो सकता है? नहीं, एक्चुअली अभी तक तो इस तरह का मेरी नजर में कोई ऑर्गेनाइजेशन नहीं है जो टेस्ट आइटम बनाने की ट्रेनिंग देता हो। Exactly, यही पूछना चाहते थे। लेकिन हम चाहते हैं ये प्रपोजल है कि ये होना चाहिए, और नहीं होगा तो दिक्कत होगी, रोज कोर्ट में जाएंगे। देखिए कोर्ट में क्यों जा रहे हैं, जो जाना कैंडिडेट कोर्ट चले जाते हैं, उसकी वजह यही है कि डिफेक्टिव आइटम्स होते हैं, और वो इस वजह से होते हैं कि जो आइटम बनाने वाले हैं उनको उनको प्रॉपर ट्रेनिंग नहीं है। तो अगर ये ट्रेनिंग नहीं होगी तो ये प्रॉब्लम्स आती रहेंगी। यस सर, मतलब आप कह रहे हैं सर कि जो क्वेश्चन सेटर हो हायर लेवल पर या कहीं भी, वो प्रॉपर ट्रेंड सर्टिफाइड ट्रेंड पर्सन होने चाहिए। और देखिए अभी ये जो एनटीए बना ना, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी, यस सर, ये लोग प्लान कर रहे हैं इस तरह के प्रोग्राम्स। उनका वेबसाइट देख के आप देखिएगा कि क्या उन्होंने कुछ किया। मुझे याद है कि लास्ट टाइम जब मैं वहाँ गया तो मुझे पता लगा कि वो इस तरह की ट्रेनिंग प्रोग्राम अब लॉन्च करना चाहते हैं। थैंक यू सर, थैंक यू सर। परवीन मैम हैज अ क्वेश्चन। यस परवीन, गुड आफ्टरनून सर। गुड आफ्टरनून, गुड आफ्टरनून सर। सर आपका प्रेजेंटेशन बहुत अच्छा था और मुझे बहुत इन्फॉर्मेटिव लगा। हम लोग पहले बनाते थे लेकिन बहुत सी चीजों को हम लोग ध्यान में नहीं रखते थे। तो मेरा क्वेश्चन है सर कि एक 3 आवर्स ड्यूरेशन वाले क्वेश्चन पेपर में मैक्सिमम कितने मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होने चाहिए, मतलब हम लोग कितने क्वेश्चन डाल सकते हैं एक, आपने बोला 50% वेटेज शुड बी गिवन, वेटेज दीजिए टू मल्टीपल चॉइस और ऑब्जेक्टिव टेस्ट। हाँ तो उसमें ना उसका 60 एमसीक्यू का 60 मिनट है ना, 60 सेकंड है वन क्वेश्चन के लिए, तो उस हिसाब से 50 आइटम रख सकते हो। ओके ओके, और उसमें 50 आइटम में 1 घंटे का टाइम दे सकते हो, कोई वो नहीं है ना।
क्योंकि थोड़ा सा ज्यादा ही मिल जाए तो अच्छा। ओके सर। अगर कोई और क्वेश्चन है आप लोगों के पास तो प्लीज आप लोग प्लीज पुट अप कीजिए अपने क्वेश्चंस। हाँ शिवांग सर। हाँ समीला सर। डॉक्टर समीला है मैथमेटिक्स एक्सपर्ट हमारे कॉलेज के। ही हैज अ क्वेश्चन सर। जी गुड आफ्टरनून सर। गुड आफ्टरनून सर। ये हमारा क्वेश्चन ये है कि आपने जिसे कहा कि 50% जो क्वेश्चन होने चाहिए वो मल्टीपुल चॉइस जी, और 30% वो शॉर्ट आंसर और 20% के आसपास वो लॉन्ग टाइप का जी जी। लेकिन ये जो यूनिवर्सिटी में जो क्वेश्चन जो एग्जाम कंडक्ट कराए जाते हैं तो इसका तो कुछ भी सर ये फॉलो नहीं होता है। नहीं करना चाहिए तो प्रपोजल है एक्चुअली अभी तो इसमें वेरिएशन भी अपने हिसाब से यूनिवर्सिटीज कर सकती है कर सकती। ये तो प्रपोजल है हमारा ऐसा हम कर सकते हैं। आइडिया ये है तीनों टाइप के क्वेश्चंस फेयरली रिप्रेजेंटेटिव हो। 50 जरूर नहीं है आप साफ 40 रख लीजिए 60 उधर कर दीजिए मैंने ये डिपेंड ऑन योर चॉइस। तो यूनिवर्सिटीज इसमें कर सकती हैं क्योंकि एग्जामिनेशन को कंप्रिहेंसिव बनाने के लिए ये। और ऐसा भी पॉसिबल है कि हम एक पेपर की बजाय हम दो पेपर रख सकते हैं, एक प्योरली मल्टीपल चॉइस एक घंटे का और दूसरा एसएन शॉर्ट आंसर टाइप दो घंटे का, तो वही तीन घंटा हो जाए जो होता है हमको। इस तरह का सर, इस तरह का जो है सर वो इंटरमीडिएट का एग्जाम होते हैं इस तरह का। हाँ हाँ, तो मतलब ये सब देखिए ये एक्सपेरिमेंट्स जो है वो ट्राई किए जा रहे हैं, ट्राई करना चाहिए, उनके रिजल्ट्स को देखना चाहिए और तब ये देखें कि भाई कैसे उनको इम्प्लीमेंट किया जा सकता है। लेकिन ये नियर फ्यूचर में अब इसको करना ही पड़ेगा। और ये प्रेजेंट सिचुएशन मेरा भी है। हाँ सर ये हाँ हेलो सर एक क्वेश्चन और प्रेजेंट सिचुएशन को देखते हुए क्या हम लोगों को ये तैयार रहना चाहिए मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन बनाने के लिए? बिल्कुल, तभी तो हमने कहा कि ट्रेनिंग होनी चाहिए। देखिए अभी वो टाइम आएगा कि हर यूनिवर्सिटी जो है एडमिशन टेस्ट वगैरह करेगी, हर एक करेगी, हर कोर्स के लिए करेगी आगे, तो टेस्ट आइटम बनाने के लिए बाहर से लोग थोड़ा ही आएंगे, जो यूनिवर्सिटी के टीचर्स हैं वही बनाएंगे, उन्हीं को बनाएंगे। थैंक यू। एक क्वेश्चन मेरा भी है। हाँ प्रोफेसर सत्या है सर, हमारे यहाँ साइंस फैकल्टी है, सत्या है, उनका क्वेश्चन है सर। सर गुड आफ्टरनून सर। सर बहुत ही अच्छा सेशन और फ्रूटफुल सेशन रहा। सर दो डाउट है मेरा, जैसे मैंने आपने बताया क्वेश्चंस के लिए मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के लिए, तो मैंने देखा कि दो ही तरह के दिख रहे थे, एक अंडरस्टैंडिंग और एक नॉलेज बेस्ड। तो क्या प्रोविजन है एप्लीकेशन और स्किल बेस्ड क्वेश्चंस डालने का? एंड द सेकंड थिंग इज जब हम इस तरह की चीजों को एमसीक्यू के थ्रू अगर हम चेक कर सकते हैं, तो जैसे अभी हमारा इस लॉकडाउन के समय में हम बच्चों को जो पढ़ा रहे हैं ऑनलाइन के थ्रू, तो क्या हम इस सारे एरियाज को लेकर के क्वेश्चन पेपर रेडी कर सकते हैं और उसके थ्रू टेस्ट करना सही रहेगा? कितना रिलायबल होगा, कितना वैलिड होगा? एक्चुअली अब आप लोग अभी असाइनमेंट के तौर पर क्वेश्चन बना के देखिए अपने सब्जेक्ट में, है ना, आप करिए और हर लेवल के क्वेश्चन बनाने की कोशिश करिए। और सर नहीं सर, उसकी अगर रिलायबिलिटी की बात करें कि सही मायने में हम उस हद तक जा रहे हैं कि नहीं जा रहे हैं, तो अगर क्या हम लोग आपस में उस तरह से कुछ ऐसा प्रोविजन है कि हाँ कर सकते हैं लाइक दिस, कि सही मायने में जो हम अगर लॉन्ग टाइप अगर शॉर्ट टाइप को हटा करके इस चीज को लाने की कोशिश करेंगे? नहीं वो हटा तो सकते हैं। बात हो रही है सर आइटम एनालिसिस हो रही है। देखिए आप हटा नहीं सकते, क्वेश्चंस की तो क्वालिटी होती है। देखिए वो चीजें जो ये जिसका रेफरेंस दे रहे हैं वो हम क्वेश्चन बैंकिंग परसों बताएंगे कि एक आइटम क्या करते होना चाहिए वो उस दिन के लिए। शिवांग सर एक क्वेश्चन मेरा भी है। मैडम बोलिए मैम। सर मैं एक बात पूछ रही थी कि ये जो क्वेश्चन के जो रेशियो प्रोपोर्शन आपने लमसम जो आपने बताया है वो सब्जेक्ट टू सब्जेक्ट वेरी कर सकता है, क्योंकि कुछ तो
तो फिर थोड़ा डिफरेंट तरीके से स्किल चेक करना पड़ता है और फिर एप्रिसिएशन वगैरह उसमें चेक करना पड़ता है, ग्रामर ये सब चीजें। देखिए आइडिया ये है कि कंटेंट सैंपल प्रॉपर होनी चाहिए, जिस तरह भी पॉसिबल हो तीनों तरह के आइटम आपको रखने पड़ेंगे तभी हो पाएगा। रेशो क्या होगी ये सब्जेक्ट टू सब्जेक्ट टीचर्स अपना डिसाइड करें, यूनिवर्सिटी डिसाइड करें। हां वेरी कर सकते हैं। यस सर, एक प्रॉब्लम है इसमें, जैसे ज्योग्राफी में और बायोलॉजी में या ऐसे कुछ सब्जेक्ट्स हैं जिनमें ज्योमेट्रिकल या मैप का या फिर डायग्राम का जो सिचुएशन होता है उसको बनाना और वो स्किल को देखना, वो थोड़ा सा इसमें प्रॉब्लमेटिक हो जा सकता है या उसके लिए बहुत दिमाग लगाने की जरूरत पड़ेगी अलग तरीके से। देखिए उसमें देखना पड़ेगा कि उसमें टाइम कितना लगता है, उस हिसाब से उसको एसे के साथ जोड़ सकते हो और शॉर्ट आंसर के साथ जोड़ सकते हो, है ना, उसको उसमें हाँ, क्योंकि वो भी जो है सिलेक्शन टाइप नहीं है, सप्लाई टाइप है, प्रोडक्शन टाइप है ना, राइट। तो इसलिए या तो वो लॉन्ग आंसर में जोड़ेगा, कितना टाइम उसमें लगेगा इस पर डिपेंड करता। थैंक यू सर। सर अभी एक इन्फॉर्मेशन आ रही है सर प्रोफेसर अक्षय की तरफ से कि एनसीटीई जो है आइटम एनालिसिस करवा रहा है, उसके वर्कशॉप करवा रहा है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ अपने ही फैकल्टीज के लिए, अपने ही एम्प्लॉइज के लिए सर। हाँ तो करा रहा होगा, हमें इसकी जानकारी नहीं है, हो सकता है वो लोग करा रहे हो। और किसी का कोई क्वेश्चन है तो बताए, वरना फिर आज का सेशन हम लोग रैप अप कर दें। Someone wants to join this meeting dialogue. Meet #3 workshop. Sambal Lam says a chat call, very nice and informative session. Thank you so much, sir. Sir, I think this is the time to wrap up for today, sir. आज का session खत्म करते हैं सर. और कल जो है सर, फिर सर कल 11 बजे सर इसी टाइम पे हम लोग सब जुड़ जाएंगे और कल के सेशन का डिटेल हम WhatsApp चैट पे भेज देंगे सर. सर आपका जितना भी लेक्चर्स है सर सब हम यहाँ रिकॉर्ड हो रहा है सर और हम यूट्यूब पे और व्हाट्सएप चैट पे शेयर भी कर रहे हैं सर। ठीक है तो इसमें इसमें एक चीज है कि सर इसमें सिर्फ प्रेजेंट वो जब शेयर करते हैं तो सिर्फ वो स्लाइड आती है, कौन प्रेजेंट कर रहा है उसका तो पता ही नहीं। एक्चुअली सर हमने जो है ना टाइटल में लिख दिया है सर आपका नाम, जो टाइटल है ना सर। नहीं वो तो ठीक है, लेकिन इस तरह का कोई प्रोविजन इसमें टेक्नोलॉजी में नहीं होता कि उसका उसका जो है ऑडियो भी कहीं साथ में आ जाए हल्का थोड़ा सा, ऐसा कुछ होता है क्या? नहीं होता, आपका ऑडियो आता है सर, पूरा ऑडियो आता है सर, आपका ना वीडियो वीडियो आ जा, वीडियो नहीं आता। एक्चुअली सर वीडियो नहीं आता ना, क्योंकि जब आप शेयर करते हैं ना सर आपका कैमरा बंद हो जाता है सर। यानी ऐसी कोई टेक्नोलॉजी नहीं कि है सर, ऐसी टेक्नोलॉजी है सर, अगर आप लैपटॉप से करेंगे तो ऐसा पॉसिबल हो सकता है सर। लैपटॉप सर? अच्छा अच्छा जी। लैपटॉप में मेरा असल में कैमरा ठीक नहीं है, खराब हुआ पड़ा बहुत दिन से, मैं यूज भी नहीं करता हूँ। थैंक यू एवरीवन, ऑल द अटेंडीज, थैंक यू फॉर जॉइनिंग। थैंक यू सर, नमस्कार सर। थैंक यू सर, थैंक यू सर, नमस्कार सर, थैंक यू। अटेंडीज प्लीज आप लोग फीडबैक फॉर्म भर लीजिए, क्योंकि फीडबैक फॉर्म यहाँ के बाद आपको कहीं नहीं मिलेगा, जो मिलता है यही मिलता है, चैट पे नहीं मिलेगा। तो आई रिक्वेस्ट ऑल द अटेंडीज टू प्लीज complete the feedback form and note the unique code of today's session. Someone wants to join this meeting dialogue. Shout to the left parent outside Karen City College right parent. But no mathematics classes has left the meeting. Deny entry button. Admit button. Deny entry button. Space. Deny entry button. Meet #3 work. Wisdom should have left the meeting. Prime Minister has left the meeting. सर सभी ने फीडबैक फॉर्म भर लिया है लगता है। तो यही है कि सबने भर लिया। हाँ सर, क्योंकि हम लोग दो दो मिनट पर फीडबैक फॉर्म शो कर रहे थे इसमें। ठीक है मैम, फिर हम लोग ठीक है। ओके सर, हाँ ठीक है सर, ओके सर। ओके मैम, बाय। More options but present now button menu. More options but present now button. More options but space more context menu change layout. Stop recording 1 of 9. Enter. Leaving menus. More options button menu. Tab cancel button. Tab, stop recording button, space.